Carmen, serious note, I just want to tell everyone knows that it is the first film that's coming out of the Salman Khan film stable. So why is it that you chose Bajrangi Bhaijaan as a film that will really be the flag bearer to this Salman Khan films? Because इससे अच्छी कोई स्क्रिप्ट ही नहीं मिली और फिर हमारे डायरेक्टर भी एक बहुत ही सिंसियर एंड बहुत ही जाने माने डायरेक्टर हैं जिनका नाम है कबीर खान. इसके पहले उन्होंने एक हमें एक फिल्म दी थी जो कि ठीक ठाक चल गई थी, टाइगर. तो इससे बेटर बेट क्या हो सकता है. तो आई थॉट कि सेफ खेलो और अगर होम प्रोडक्शन स्टार्ट करना है तो घर से ही शुरू करो. मीनी एंड कबीर आर लाइक फैमिली. तो हमने सोचा कि इससे बेस्ट कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी. तो सलमान भजरंगी भाईजान की क्या खास बात, आप प्लीज हमारी प्रेस को बताइए एंड देन वी गोना शो देम व्हाट इट्स रियली ऑल अबाउट. बट व्हाट, व्हाई इज इट स्पेशल फॉर यू? खासियत यह है कि मेरी तरह बहुत ही सिंपल है भजरंगी भाईजान और बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही नेक हैं, बिल्कुल मेरी तरह. अरे वाह, 15 साल के तक कोई टेंशन नहीं है मुझे. जब तक ये ऑडियंस रहता है ना, इट्स ऑल गुड. इट्स ऑल गुड. मोर अबाउट दैट, तो बिफोर वी एक्चुअली रिवील द ट्रेलर सलमान, शुड वी कॉल ऑन द डायरेक्टर ऑफ द फिल्म ऑन टू द स्टेज एंड उनसे भी एक गुफ्तगू हो जाए. Ladies and gentlemen, here's a guy who I've pretty much crushed on for the last 15-17 years, Kabir Khan. All right. So Kabir, everyone is waiting for Salman and you to show them the trailer first. Bahut sari questions hai, bahut sari baatein hai which I'm sure they want to know about the film. It's weird, you know, me asking him questions because I already know some of the answers. But this is a good opportunity because whatever I ask him, he has to answer today. Was Salman always Pawan for you in this, when you thought of Bajrangi Bhaijaan? You know, this is a question that was asked me even when I was making Ek Tha Tiger. And somebody asked me, why Salman? And my answer was, is there another tiger in the industry? So similarly for Bajrangi Bhaijaan also, once you see the film, there is nobody better for this role than Salman. It's basically Salman personified. And that was very evident jab maine pehli ye kahani jo Mr. Vijender Prasad ne hame batai thi, jab maine sunai Salman ko, we both just fell in love with this story. And it's in some way, this is the way we want to see the world. This is the way we feel the world should be. And that's why it became a very special film for us. And not only did he agree to act in it, he's I'm producing this film. That was a bit of a surprise, wasn't it? All right. So I request you to just keep your cameras down for a bit. We'll give you a photo opportunity with everybody. And also have a question answer. Whatever you want to know, we are here. Exactly what you expected, more or less? More. Okay. Okay. It's time ki hum aapko un sabse milwaye. People who've been, who you would like to question, people who've been involved with the film. So once again, Zordar Taliyo ke saath, please let's have Salman back on stage. Salman. This is the girl I've had a crush with. 15, 17 years. My Benji. All right. We'll find somebody else who we can crush in a while. Ladies and gentlemen, we'll give you an opportunity. Please put your hands together for the incredibly talented Nawazuddin Siddiqui. The producer of Bajrangi Bhaijaan, he's a co-producer. Please welcome Rockline Venkatesh.
opening the floor open, you know, to you guys for questioning as well. But there are a couple of questions which I think main puch lu to better hai unse aapko andaaza ho jayega what Bajrangi Bhaijaan and its making was all about. Kareena, I'll start with you first. Aap Pawan ki rasika hai ki is film mein, jaise ki Salman ne bola, he's been your admirer for 15 years. It's the first Salman Khan film's home production and you're its very first heroine. How does that feel? And well, how was it playing Rasika? There are quite a few firsts, especially when it comes to Salman. The first man who saw me in an also was Salman Khan when I was 9 years old. Now, plus the fact that I think that when Atul and Baby became a producer for the first time, I was in their first film in Bodyguard. When Arbaaz became a director for the first time, I was in Dabang 2 in Fevicol. And now Salman becomes a producer for the first time. I'm his Rasika in the film. And of course, I'm working with Kabir for the first time. That's right. So there are many, many firsts. How has it been playing, you know, Rasika? It's a character which has a lot of layers and, you know, she's pretty... Yeah, it's a special character. We've tried to keep it as real and very unlike, I think, a typical Hindi film heroine. Because as you know, Kabir is... very, very real as a director. I mean, if you try to wear extra jewelry or a little more accessories, he's like, you're too overdressed for the scene. So I think that we've tried to keep it as real. And I'm really happy and excited about the entire film and to be part of the entire film. Great. There's a whole lot of fan base out there which is just waiting for your, you know, the trailer to come out so they can see your look in the film and what you're doing in the film and they finally got to see it. Kabir, a little bit of an introduction to... क्यों हंस रहे हैं यार लोग मेरे पे, दिस इज रिडिकुलस. मैं दोबारा नहीं करूंगी ये. मैं कभी भी पूछती हूँ उनसे कुछ, अब हंसते हैं. कबीर, इससे पहले कि मैं बाकी थोड़ी सीरियस क्वेश्चंस पूछूं, आप यू नो, व्हाई डोंट यू टेल एवरीवन अबाउट, यू नो, आई हैव ऑफन हर्ड कबीर से एट होम दैट Bajrangi Bhaijaan इज द काइंड ऑफ सिनेमा दैट ही इज ऑलवेज वॉन्टेड टू मेक. इट्स हिज ट्रू यू नो एक्सप्रेशन ऑफ अ फिल्म मेकर. आई नो इट्स ट्रू, बट कैन यू टेल देम हाउ? I mean, there are lots of reasons for it. One is, of course, it's an incredibly warm story about human relationships, but it's set against a very larger-than-life backdrop, and that's the kind of cinema I've always wanted to, you know, that's the kind of cinema I like watching, and I obviously love making, where there's a nice, intimate, warm human relationship story, but set against this very energetic backdrop. And it's also the issue, the politics of the film, the way people behave is something that is very close to my heart and very close to Salman's heart, and that's the reason why I think Bajrangi is the kind of film that we really are really excited to make. Salman, ye sab jante hain that you are not, you know, I mean, one just saw in the trailer that there are multiple locations and there are deserts and there are mountains and there are rivers and there's like every possible topographical change in the film. Ye sab jante hain ki aap, you'd like to shoot around, you know, पिछली बार दुनिया के हर कोने के अंदर लेके गए थे. पहले ये डॉक्यूमेंट्री फिल्म लेकर हुआ करते थे ना, तो इनको ट्रैवलिंग का बड़ा शौक है. अब इस फिल्म में, क्योंकि ये इंडिया के बाहर नहीं जा सके हम लोग, क्योंकि इंडिया बेस्ड फिल्म है एंड ही इज अ वेरी रियलिस्टिक फिल्म मेकर, तो इन्होंने हमको पूरा देश दिखाया इस बार. पूरा पूरा देश दिखाया, और देश के भी मतलब के एकदम अंदर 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 लेके गया. It was a great experience. You did it and you did it so like आप पहाड़ भी चढ़े, आप नदी में भी कूदे and you know you walked through desert. So आपकी क्या मतलब, what were you thinking inside? गालियां दे रहे थे? मेरा कार्डियो अच्छा हो गया. Right. What has been the process of going through, you know, the character of Pawan is very close to you, जैसे कि कबीर ने कहा, it's very similar to what you are in real life. आपकी कोई इंटरनल डिस्कवरी भी हुई एज द फिल्म? जब हमने फर्स्ट टाइम ये स्क्रिप्ट सुनी थी, तो एक वो ग्रीड आता है ना कि ये फिल्म किसी और के पास नहीं जाना चाहिए. दैट इज सच अ ब्यूटिफुल स्टोरी टोल्ड कि आई डोंट थिंक दैट एनी वन वुड हैव बीन एबल टू टेल द स्टोरी बेटर देन कबीर एंड मी. सो फॉर यू गाइज, आई मीन कोई और बना लेता, बकवास बनती पिक्चर, चलती पिक्चर, लेकिन वी थॉट के एक एहसान कर देते हैं कि इस फिल्म को इतनी अच्छी बनाते हैं कि ये फिल्म
अब चलना ना चलना वो ऊपर वाले के हाथ में, लेकिन वी हैव गिवन दिस फिल्म आवर बेस्ट बिकॉज वी टोटली बिलीव इन दिस फिल्म. ये प्यार मोहब्बत की फिल्म है, सिंपल लोगों की कहानी है, और एक लार्जर देन यू नो लाइफ के बैकग्राउंड में सेट है. मुझे तो ये ऐसा पहली बार हुआ है कि हम तो कभी हम लोग सिर्फ एडिटिंग रूम में नो फिल्म देखते हैं या ओनली व्हेन यू डबिंग, बट जब इस फिल्म की शूटिंग कर रहा था मैं तो बार बार यू नो ये नरेशन सुनाई दे रहा था मुझे. द फर्स्ट टाइम आई हर्ड द स्क्रिप्ट एंड एवरी टाइम देयर वाज अ शॉट आई वाज नॉर्मल, साउंड कैमरा एक्शन एंड इन द इमोशनल मोमेंट्स टीयर्स यूज्ड टू कम आउट. सो यूजुअली मीन आई एम टॉकिंग अबाउट मी, मैं बड़ी ठोक पीट का काम करता हूँ यू नो इमोशनल सीन में, नॉट टू फील दैट इमोशन यू नो टू पुट ग्लिसरीन एंड टू मेक इट वर्क यू नो इट लुक्स ओके ऑन स्क्रीन, तो इतनी मेहनत क्यों करो. बट इन दिस फिल्म आई डिडंट इवन हैव टू डू दैट, आई यूज्ड टू टर्न अराउंड इन अ शॉट एंड देयर वर टीयर्स फ्लोइंग डाउन माई चीक्स एंड एक्शन में गुस्सा आता था, कॉमेडी में हंसी आती थी, रोमांस में बस रोमांस का ही प्रॉब्लम था बस. वी वांट रोमांस में अली आते थे, सैफ अली आते थे. करीना, वी वांट आस्क यू टू कमेंट ऑन दैट वन. आई थिंक करीना कैन मेक हर केमिस्ट्री वर्क विद एनीबॉडी प्रीटी मच बिकॉज दे रियली लुक रियली हॉट इन द फिल्म. नवाज, आपकी सलमान के साथ दूसरी फिल्म है, कबीर के साथ भी दूसरी फिल्म है, आपने न्यूयॉर्क में भी एक किरदार निभाया था. हाउ इज इट वर्किंग विद द सलमान खान इन दिस फिल्म वेयर यू आर नॉट रियली लाइक यू नो प्लेइंग द अदर गाय यू नो. एक्चुअली किक में तो ज़्यादा क्योंकि बॉम्बे में शूट हो रहा था तो आउटडोर पे जब जाते हैं तो बहुत बॉन्डिंग हो जाती है, तो एक दूसरे के बारे में काफ़ी जानने लगते हैं. तो जैसे मंडावा से शुरू हुआ, जयपुर के पास में मंडावा जहाँ से हमने शूटिंग शुरू की, और वहाँ से फिर कश्मीर तक शूटिंग करते गए, तो बहुत मज़ेदार जर्नी थी एक तरह से अगर देखा जाए तो. वो और वो स्क्रीन पे भी पता चलता है. वो जब आप आउटडोर का एक फ़ायदा होता है कि जैसे जैसे आप टाइम निकलता जाता है और ऐसे बॉन्डिंग बनती जाती है आपकी, और वो स्क्रीन वो केमिस्ट्री फिर स्क्रीन पे भी दिखती है. इट वॉज फन एक्चुअली टू वर्क. डिपेंड करता है किसके साथ काम कर रहे हो, ये इसका नेगेटिव भी होता है. जैसे जैसे काम करते जाते हो वैसे वैसे और मुश्किल होते जाता है, उसके लिए भी बढ़ते चली जाती. वो आपकी तीसरी फिल्म में देख लेंगे फिर. बट आई जस्ट लाइक टू यू नो टर्न द माइक अराउंड टू वेंकटेश. फर्स्टली रॉकलाइन इजंट योर रियल नेम इज इट? यस, रॉकलाइन वेंकटेश. इट्स अ वेरी कूल नेम, आई जस्ट वांट टू टेल यू दैट. थैंक यू वेरी मच. हाउ हैज इट बीन योर एसोसिएशन विद सलमान खान फिल्म्स? यू नो यू आर वन ऑफ द को-प्रोड्यूसर्स एंड व्हाट डू यू वांट टू से टू द प्रेस अबाउट द एसोसिएशन? आई एम वेरी हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दिस मूवी. And really, it's a miracle to me, being a co-producer for Salman Khan's film and Kabir Khan's film. Only because of Bajrangi Bhaijaan. Bajrangi is it. And I want to thank Mr. Vijendra Prasad and Rajesh also in this regard. Thank you very That's much. Right. He's a wonderful author of the story and he's right here. I'd like to give him a warm round of applause. The hero of this film is the script and Mr. Prasad has written the script. There he is, Mr. Vijayendra Prasad, ladies and gentlemen. It is the finest veteran. Stories that I've ever heard, ever. Nandu, what do you think was Eros's, motivation to be on board for this film? All I can say is Eros is very delighted to be part of Bajrangi Bhaijaan. Mr. Salman Khan, Mr. Kabir Khan and Eid can't expect anything bigger and better than this. Expect fireworks this Eid. And more. And I come to the other gentleman in the pink shirt. Amar, you're the CEO of Salman Khan Films. This is the first. It's a very proud moment for Salman as a producer and for you guys. It's been a tough journey for this film. It's gone all over the place. I mean, all over the country. Shooting this film, how has it been for you, honestly? Come on, Amar, give it up. So it's been quite incredible. We had a finishing line in place, which was that we had to come
with this film on Eid. And we've had a, you know, a cast and crew which has worked really hard to make it to this. And we promise you what you have is a really entertaining film with a lot of heart. And I just want to thank also the, you know, our partners who were with us on this film. So Eros, of course, and P-Series were not here today, but they've been great help along with the casting crew. And I think we'll have a really entertaining film at hand on Eid. Salman, you know, you've been, you know, in all your films, the music is the talking point also. I mean, it's always had beautiful music. So, is film ke music mein, aap hamesha involved hote hain har film ke music ke saath. What do you want to say about the music of this film? This film ka music, abhi to, actually, thank you for reminding me ke Ramadan kal se, you know, shuru ho rahe hain, toh sabko Ramadan mubarak ho. And uske baad Eid aayega. Jab Eid aayega, toh Bajrangi Bhaijaan Eid ke saath aayega. और उसके पहले आपको हमारा म्यूज़िक सुनने को मिलेगा जो कि हर फिल्म के अंदर बोलते हैं कि बहुत ही अच्छा म्यूज़िक है. एवरी फिल्म दिस म्यूज़िक इज़ आउटस्टैंडिंग एंड इससे बेटर म्यूज़िक कभी रहा नहीं. परफॉर्मेंस के बारे में ही बोलते हैं और ये भी बोलते हैं कि लेकिन इस फिल्म में म्यूज़िक बड़ा हटके है. तो जो 15-20 साल के जो इंटरव्यूज़ के अंदर जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वगैरह किए हैं हम लोगों ने, वो लेके हमेशा से छाप देना चाहिए आप लोगों को. That's not fair. इस फिल्म का म्यूजिक काफी खास है. खास है? इस फिल्म का म्यूजिक बहुत ही खास है. प्रीतम ने हमको म्यूजिक दिया है और एक गाना तो आपने सुन ही लिया है जो कि आपको सबको बहुत पसंद आया है. ये हमको कैसे पता चलता है कि म्यूजिक बड़ा हिट हो गया है? क्योंकि भूषण कुमार का एक लुक चेंज हो जाता है. भूषण कुमार खुश होते हैं, हंसते हैं, गाते हैं, उनकी वॉकिंग की स्पीड थोड़ी सी बढ़ जाती है, थोड़े से और गोरे हो जाते हैं, थोड़ा सा वेट और पुट डाउन हो जाता है उनका, थोड़े से और दिलदार हो जाते हैं वो. दैट्स हाउ वी गेट टू नो के म्यूजिक चल गया है. और फिर जब रिक्शाओं में बजें और नाइट क्लब्स में बजें और फिर टीवी पर बजे और फिर लोग बच्चे गुनगुनाना शुरू कर दें उसको, देन वी नो दैट द म्यूजिक इज अ बिग हिट. सो ये जो ले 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 गाना है, ओले ले ले, ये तो बहुत बड़ा हिट हो गया यार. राइट, वेल देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स जो हम अभी आपको बता सकते हैं, व्हिच बिकॉज़ द मेकिंग ऑफ दिस फिल्म हैज रियली बीन एन इनक्रेडिबल, यू नो, जर्नी, नॉट जस्ट जियोग्राफिकली बट इमोशनली. And over, you know, this has been shot over not such a large expanse. So everything has happened pretty much fast. बहुत कुछ ऐसा है जो हम बता सकते हैं. But what we're going to do now, we're going to open the floor to questions, for a few questions. Let me see some hands and we'll take it from there. There's a lady there. Hi, in white. Yeah. Salman, सवाल मेरा है कि सवाल भी वही होगा और जवाब भी प्रीटी मच वही होगा. नहीं सर, वो वाला नहीं है. क्या लगता है आपको कि आखिरकार ये दिन आ गया कि इतनी सारी मुश्किलें आईं, कई जगहों पे, लोकेशंस पे शूटिंग भी हुई, कई सारी चीज़ें भी चल रही थी इसी दौरान आपके साथ भी, तो क्या लगता है फाइनली ये दिन आया कि भाई हमने ट्रेलर दिया और ईद पे फिल्म रिलीज़ करेंगे, रिलैक्स फील कर रहे हैं आप? क्योंकि काफ़ी, तो ये स्क्रिप्ट भी पहली थी आपके लिए, आपके प्रोडक्शन हाउस के लिए, तो वहाँ फिर आके आप जी हाँ, इस फिल्म में काफ़ी मुश्किलातों से गुजरे हैं और मेनली कबीर खान साहब की वजह से, क्योंकि इनको ट्रैकिंग का बड़ा शौक है, इनको वर्जिन लोकेशन से जाने का इनको बहुत अच्छा लगता है. तो हम सबको, पूरे यूनिट को लेके चले वहाँ पर. इससे एक बात तो अच्छा हो गया कि सबका स्टैमिना बिल्डअप हो गया और सब फिट हो गए. और हमको इस फिल्म के अंदर बड़ी ही खूबसूरत लोकेशंस मिली हैं, एकदम एप्ट लोकेशंस मिली हैं, जो मुन्नी का घर है, फिर जो हमारी एक जर्नी है, ट्रैवल है, और जहाँ जहाँ से हम निकलते हैं, दिल्ली से राजस्थान, राजस्थान से कश्मीर, यू नो, कश्मीर से पीओके, तो दिस होल जर्नी हैज़ बीन रियली रियली ब्यूटिफुल. हमको अब जाके समझ में आता है हम तो बेवकूफ़ हैं, हम बाहर क्यों शूटिंग करते थे. शूटिंग तो अगर करना है तो यहीं पे करना है, क्योंकि एक बार जो आपने फिल्म बना ली और इंशाल्लाह अगर हिट हो गई तो वो लोकेशंस हर कोई देखेगा. और फिर ये
कि ये कहाँ शूट हुआ, वो कहाँ शूट हुआ, और हमारा टूरिज्म बढ़ता है। एज ए प्रोड्यूसर भी आपकी पहली फिल्म है, तो प्रोड्यूसर के तौर पे किस तरीके से देखते हैं इस फिल्म को? मेरा प्रोडक्शन में मेरा इतना कोई ज़्यादा हाथ नहीं था, मतलब कि वो स्क्रिप्ट अच्छी लगी, डायरेक्टर बहुत अच्छा है, हीरोइन बहुत ही अच्छी है, तो नवाज़ भी ठीक ठाक ही हैं, तो एक सिंपल लोगों की कास्टिंग थी अपार्ट फ्रॉम मी, क्योंकि सब बहुत ही नहायती प्रोफेशनल हैं। सिर्फ एक ही आदमी था वो जो कि अनप्रोफेशनल था, जो थोड़ा लेट आता था। अब क्या बोल सकते हैं, खुद ही प्रोड्यूसर था सलमान, तो उसको कुछ बोल नहीं सकते कुछ। प्लीज हमारे प्रोड्यूसर को कुछ मत कहिए सलमान। एज अ प्रोड्यूसर, हाँ, एज अ प्रोड्यूसर, मी हैविंग माय सेल्फ एज अ प्रोड्यूसर वाज अ वेरी सेफ बेट। सो विल द बॉक्स ऑफिस कलेक्शन मैटर नाउ सिंस यू आर द प्रोड्यूसर? मैटर मोर? आई थिंक इट विल मैटर, अगर चल गई बहुत चली तो इट विल मैटर ह्यूजली मैटर, और अगर नहीं हुआ तो ह्यूजली मैटर। सी, एक किसी ने पूछा था कि हमसे कि यार ये क्या लगता है, इसे बहुत बड़ी हिट होगी, अब वो हुई नहीं इतनी बड़ी हिट, तो ये दुआ कर रहे थे कि उतनी जो मांगी थी ना उतनी ना हो, लेकिन इतनी जो लग रही है ना उतनी भी ना हो, रियलिस्टिक। Kareena Kapoor and there is Salman Khan standing right there. You can take it with them as well. Okay, just hold it. Okay, we'll do this. Let's just finish the song. The song is not selfie, it's a ele le le re. Hi. We just changed it. First of all, congratulations. Jo yahan pe aapke Bangalore se isliye aaye ho. Okay, we'll figure this out at the end. All right, there's a question here. Main shuru karun Salman? Mera sawal ye Salman, ke jo reaction mile hain yahan pe, तो ऐसा तो लगता है कि इस साल की ईद जो है वो सलमान के नाम होगी, लेकिन मेरा सवाल ये है कि पहले जो है सुहेल खान प्रोडक्शन, दूसरा अरबाज खान प्रोडक्शन, अब क्या जरूरत हो गई कि सलमान खान प्रोडक्शन खोलने की आपको? ये तो बताना पड़ेगा। बात तो सही है यार, एक अतुल का भी प्रोडक्शन है, सुहेल खान के बच्चे सुहेल खान के, टैक्सेस ज्यादा तो नहीं है, अरबाज खान के बच्चे अरबाज खान के, मेरे तो नहीं है, बेबी के बच्चे अतुल बेबी के। अबे तो यू आस्क्ड फॉर इट, यू वर सिटिंग डाउन। प्रोडक्शन स्टार्ट किया है फिल्मों से, इसको चलने दो, उसके बाद वहां पर लाइन लगा देंगे इंशाल्लाह। विश यू ऑल द बेस्ट। विजुअलाइज मत करना कोई। सलमान, it's said that you know to work with animals and kids it's quite difficult, and your work, you will be with the kid 24/7 if we see the entire frame. How was it working with the baby, with a small little one? She is like, she's so beautiful. Yeah, she's like a delight to work with. I mean, I absolutely loved every moment with her on screen and the space that we shared, and she's such a beautiful girl. Wo anokhi hai, ek hi पीस बनी है। आई थिंक व्हाट शी डज यू नो ऑफ स्क्रीन एंड ऑन स्क्रीन यू नो इज टू पीपल इज समथिंग अनबिलीवेबल। शी इज द मोस्ट गॉर्जियस, मोस्ट ब्यूटीफुल चाइल्ड दैट आई हैव एवर मेट। शी थ्रू एनी टैंट्रम्स ऑन सेट्स? यस, दैट टू। एंड यू हैड टू फेस, बट दैट इज अ पार्ट ऑफ बीइंग दैट। आई व्हेन आई एट दिस एज हैव नॉट अंडरस्टूड, आई स्टिल थ्रो देम। Congratulations on the trailer. We've been waiting to meet you, you know, for a long time, and the kind of response that you've received so far has been amazing. And the kind of support that you've received from your fans and the audience, also through the case proceedings, has been amazing. But the promotions of the movie are going to coincide with the High Court case proceedings as well. Any apprehension? Any thoughts on that? We don't want to go to discuss that. We're discussing Bajrangi Bhaijaan. So the gentleman over there, whose dadi is now half. But I think he's just asking if
it kind of affects the promotions of Bajrangi. He's not asking about How sweet you are, yaar. Thank you so much. Thank you, sir. Baat karne ka kya andaaz hai, yaar, aapka. Salman, you said the little girl, please. Salman, you said the little girl is very beautiful. Beautiful. And yeah. Lipika. One day I want. And one day, very soon, I want. And in fact, not one day, that. Yeah, like. मैं माँ हूँ आपकी। हाँ बस वही माँ भी एक और चाहिए मुझे। हाँ दो हो गई हैं, तीसरी भी आ जाइए। नहीं नहीं मेरा सवाल है मैं। लेकिन इसके लिए तस्वीर दीजिए। I'll have to ask my father. I can't make. He knows me very well. I keep talking to him for my article. No, I was asking you, Salman, कि why is it कि बड़ी-बड़ी लड़कियों से आपकी नहीं पट पाती है? I'm not getting the question. बड़ी बड़ी लड़कियों से नहीं पट पाती मतलब कितनी बड़ी? नाम लेके बात करो ना. नाम लो ना प्लीज. She's shying away from her own question. अरे नाम लो ना. ये तो अच्छी बात है ना. अच्छी बात है. Just needed to ask. I think that this was the first time के कोई हीरो ने हीरोइन को बहन जी कहा होगा. In fact, how difficult it was to tell. This particular, or how did it really start? And Kareena, how did you take this particular? It was very easy, not difficult. Thanks a lot, Kareena. You've got to have a comeback to this. Yeah, the same thing. I needed to ask. दिल पे पत्थर रखकर मुझे कसम खुदा की जब वो आता था ना, बेंजी, इस एंगल से बेंजी लग रही हैं यार. अब तो नहीं लग रही हूँ, definitely. Not right now. वो सोच भी नहीं लग रही. Kareena, my question is. कभी बेंजी नहीं लगी. You've worked with all the four Khans. So working with which Khan was the best experience for you? Whichever Khan my next release is with, he's the best. next Fab. Okay. Bajrangi Bhaijaan. Kareena, interestingly, both. ये तो कमाल है. ये तो ना मम्मी के सामने who's better, mummy or daddy? Mummy. And daddy के सामने who's better? Daddy or mummy? Daddy. Simple सा जवाब. I think if we all like peace and we want to live in harmony, I think this film will be the best film ever for that. Yeah. Definitely. कहा कि स्टोरी वो इतनी मतलब अच्छी लगी आपको कि कहीं और ना चली जाए, तो लगता है कि एक स्टोरी कहीं ना कहीं आपकी है, जो जिस तरह की हमदर्दी, जिस तरह की किस्से आपके होते हैं कि ये कर दिया, वहाँ 100 साइकिलें दे दी, वहाँ 100 लोगों का हार्ट के ऑपरेशन. सर एम्बैरस मत कीजिए सर, इतना कम कम बोल के है ना. नहीं तो कहीं ना कहीं आपको स्टोरी, कहीं ना कहीं आपको ये जो इन्फॉर्मेशन मिली है सर, 100 का सर बहुत गड़बड़ है सर. इसमें कुछ जीरो और डालने पड़ेंगे. तो ये सर जो मेरा एक नज़रिया है फिल्में करने का, कि जब भी मैं कोई फिल्म करूं मुझे वो कैरेक्टर इतना अच्छा लगना चाहिए कि जब मैं उस फिल्म से निकलूं तो आई हैव टू बी मोर दैट कैरेक्टर देन बी मी. एंड माई थिंग इज पीपल से कि हम सलमान खान को फॉलो कर रहे हैं. अच्छा सलमान खान को मत फॉलो करो, सलमान खान की जो इमेज है फिल्म की उसे फॉलो करो, बिकॉज दैट इज फार अहेड जो बींग ह्यूमन की है और जो नो फिल्मों की इमेज है. ये थोड़ा सा ये लॉट है ना सामने का मायापुरी, ये थोड़ा सा उसमें दे देते हैं थोड़ा सा एक सोचन. लेकिन आपने अगर देखा होगा, अगर सलमान की कोई फिल्म होती है तो उसमें जो दर्शक हैं आपके, जो आपके फैंस हैं, वो करीना से भी ये सवाल हुआ था कि ना तो वो स्टोरी देखते ना ही वो आपके को आर्टिस्ट देखते, सिर्फ सलमान को देखते हैं. नहीं सर ये ट्रू नहीं है सर. जो भी स्टोरीज हमने की हैं जो कि हमको अच्छी लगती हैं वही हम करते हैं, जो हमको अच्छी नहीं लगती वो हम नहीं करते. तो अगर मुझे अच्छी लगी है तो जाहिर है एज अ फिल्म गोअर वो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे दोस्तों मेरे फैंस को भी अच्छी लगी. व्हिच नाउ इज बीइंग डन बाय वरुण एंड आलिया, ही हैज गिवन अस ब्लेसिंग्स ऑन ट्विटर टू वरुण एंड विद यू, सो व्हिच आई थिंक ही सेड आल्सो दैट ही इज वेरी हैप्पी अबाउट व्हिच सलमान मेंशनड. व्हाट अबाउट यू? आई टू हिम आउट ऑफ द फिल्म. व्हाई यू आउट ऑफ द फिल्म? I left it because Hrithik was in the film first. He didn't do it then. Then when I said yes, I wasn't in the movie. You were not there in the movie. So basically, it could have been possible if both of you knew you all are going to be approached for the movie.
आपको ये बच्ची कहाँ मिलती है और आपको आप इसको पाकिस्तान छोड़ने की जिम्मेदारी क्यों लेते हो सर? क्योंकि सर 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 क्योंकि आपको नहीं मिली और आपने जिम्मेदारी नहीं ली, इसलिए सर। एक इंटरव्यू में बोला था कि कभी आपने सलमान को योगा करते हुए नहीं देखा है और योगा डे आ रहा है तो अभी कर लेते हैं तो अभी तो क्या आप बजरंगी भाईजान के सेट पे सलमान योगा करते थे कि नहीं, कुछ बताएंगी? सूर्य नमस्कार सलमान, क्या सलमान को किस चीज से सबसे ज्यादा डर लगता है? सवाल के बाद मेरा मन चाह रहा है कि मैं सलमान को सबसे ज्यादा डर किससे लगता है? सलमान दिस साइड, यू नो इट इज सो स्वीट ऑफ देम, आई एब्सोल्युटली लव्ड व्हाट दे डिड फॉर मी एंड लॉट्स ऑफ रिस्पेक्ट and lots of love. I've been doing that for the longest, you know, for the longest time. But the fact that we're getting this kind of, you know, coverage, you know, for Bajrangi Bhaijaan, it is because of Shah Rukh and Aamir. It's because they were the ones who released the first look. So, I mean, you've got those many eyeballs and, you know, that much of, extra interest is because of my two buddy brothers. Nawaz over here. Nawaz. Salman, ye sawal right now people cannot afford. Right now people cannot afford one. Yeah. One in two films. You want three in one film? Yeah, like maybe like one jhalak here, one jhalak there, one jhalak there. सबसे ज्यादा डर किससे लगता है? क्या ये कब से अटकी हुई इसी सवाल पे? यार कब से इग्नोर कहां हैं आप? कब से इग्नोर किए जा रहे हैं हम आपको और आप पूछे ही जा रही हैं? See, they, you know, so started this bhai thing, and after that, Sanju started calling me bhaijan and then bhaij, and then it got stuck on. But it is also really good, but it's also really bad. Nawaz, there are a lot of girls who are protesting that this film is called Bhaijaan. They don't want to call Salman Bhaijaan. Please, they should. Nawaz, itna easily as bhai mein accept mat kar lo the women. नवाज, जब हम बदलापुर के टाइम पे मिले थे तब आपने कहा था बजरंगी भाईजान की स्क्रिप्ट ने आपको पागल कर दिया था और आपके कैरेक्टर बहुत ही सही है. तभी आपने कहा था आप ज्यादा बोल नहीं सकते कैरेक्टर के बारे में, तो अभी आपके कैरेक्टर के बारे में आप कुछ बता सकते हैं? हाँ, अभी इतना बता सकता हूँ कि मेरा फिल्म में जो कैरेक्टर है वो रिपोर्टर का है, पाकिस्तानी रिपोर्टर का. आपने क्या एक मिनट ओके गाइस, दैट्स इट, वी आर गोना क्लोज द क्वेश्चंस बिकॉज़ इट्स जस्ट गोइंग ऑल ओवर द प्लेस. सलमान, जस्ट वन क्वेश्चन. द वन नवाज, वुड यू लाइक टू आंसर दिस क्वेश्चन? आपने क्या तैयारियां की थी टू प्ले अ पाकिस्तानी कैरेक्टर? दैट्स द क्वेश्चन एंड दैट वी एंड विद दैट. अच्छी खासी तैयारी की थी, हम वो सीक्रेट है अभी बता नहीं सकते. ओके सलमान, जस्ट वन क्वेश्चन. एक सेकंड, इस बच्चे को सवाल पूछना है जो कि इसकी मम्मी ने इसको सिखाया होगा. 100% ओके, अब जब सवाल आएगा तो 100% सब लोग साक्षी हैं यहाँ पर कि ये सवाल बच्चे का हो सकता है या बच्चे की मम्मी का है. ये बच्चे का ही है. इसने मम्मी की इज्जत बचाने के लिए इसने जट से सवाल चेंज करा. बच्चा, बात है तुझमें. Alright, Salman, we're going to be wrapping up the question. Just a final round up from you. Salman, just one question. You'll have a final word from you about why people should come and watch this film. I think this is one of the purest films that I've done. I think it's a great movie. It's a story. Superbly written and extremely well told. I think this is the film to watch, not once, over and over again. And this is the film to follow. If you follow this movie, if you be this character, I don't think anyone can touch this country or any other country or any human being. He's such a positive character, and I think that everyone should be like these kind of characters. Great.
All right, ladies and gentlemen, thank you so much. There will be no message. The many message more opportunities. Is about just being who you are and just following your heart. That is, there's no message. There's no gyan. It has romance. It has love. It has a great story. It has emotions. It has drama. It has everything. It's a proper Hindi film, but it's like a very purely told story. All right, ladies and gentlemen. Yeah, The Locket will be out pretty soon, and we're getting, I have people calling me for it, and it's a question of a couple of weeks, it'll be out there. आप अपसेट हो गई ना क्योंकि मैं आपको बुलाता हूँ सलमान कैन कॉल मी व्हाटएवर ही लाइक्स आई कॉल अ बेबो आई कॉल अ बेबी आई कॉल अ स्वीटहार्ट आई कॉल अ मेरी जान ऑलराइट Okay, these are very arbitrary questions. The lady, you've been asking a question for a long time. The lady in the curly hair with the multicolored top. The last question for tonight. Yes. Salman here. Yes, one second. Okay. All right. One last photo op with everyone, please. उसके बारे में बताने के लिए मे आई प्लीज इनवाइट ऑन स्टेज द कैप्टन ऑफ द शिप शब नहीं है ही जस्ट टू गुड द डायरेक्टर ऑफ द मूवी बजरंगी भाईजान मिस्टर कबीर खान लेडीज एंड जेंटलमैन अभी जो हम रिस्पांस की बात कर रहे थे कबीर भाई मैं चाहूंगा आप सबको एक बार बताएं जो रिस्पांस मिला है उससे किस टाइप की फीलिंग आ रही है आपको एवरीबॉडी इज लविंग एवरीथिंग अबाउट द मूवी बहुत खुशी हो रही है क्योंकि किसी भी डायरेक्टर के लिए अगर उनका ट्रेलर उनका सॉन्ग जो भी हम लॉन्च कर रहे हैं जिस चीज़ के लिए इतना एक्साइटमेंट जनरेट हो रहा है दैट जस्ट जनरेट्स मोर एक्साइटमेंट इन अस वी कांट वेट टू शो द फिल्म टू एवरीबॉडी अभी तक जो रिस्पॉन्स मिला है वो फिनोमिनल है और आई थिंक इस गाने के बाद और भी ऊपर हो जाएगा राइट सलमान खान भाई टर्निंग प्रोड्यूसर विद दिस मूवी तो थोड़ा एक्स्ट्रा प्रेशर था कि भाई कुछ ज़्यादा अच्छा करना पड़ेगा नहीं एक्चुअली प्रेशर नहीं था एक्चुअली उससे तो प्रेशर हट गया क्योंकि जब मैं गया सुनाने कहानी तो सलमान ने कहा ये बहुत अच्छी कहानी है मैं इसमें एक्ट भी करूंगा और मैं इसको प्रोड्यूस भी करूंगा अभी अभी यहाँ पे जिस चीज़ की बात करने वाले मैं चाहूँगा बताइए हम सबको उसके बारे में थोड़ा सा इबादत रूपी गाना जैसे मैंने कहा भर दो झोली मेरी भर दो झोली एक बहुत स्पेशल ट्रैक है हमारे लिए इनफैक्ट मेरा और सलमान का फेवरेट ट्रैक है पूरी फिल्म में ये एक इट्स अ वेरी फेमस एक्चुअली इट्स आर रेंडिशन ऑफ अ कवाली मेड फेमस बाय द साबरी ब्रदर्स इट्स वेरी वेल नोन एंड व्हेन वी वर लुकिंग फॉर अ सॉन्ग फॉर दिस पर्टिकुलर सिचुएशन इन द फिल्म We wanted something that had that air of authenticity, something that over the years, over the decades has genuinely moved people. And therefore, we were very keen to do our rendition of this famous Qawwali. And we wanted Adnan to voice it and, you know, not just voice it, but also we picturized it on Adnan. And I must say, it's a extremely moving Qawwali. Anybody who sees it and hears it, you know, they cannot help but get moved by it. And that was the purpose of the track in the film. So I hope all of you enjoy it. Just one last thing that I'd like to know before we play the song for everybody over here. Why Adnan Sami Saab? No, we love you, huh? We love you, but still. Why Adnan Sami Saab?
Well, Adnan is somebody I've been following over the years as a fan of his voice, and I think it was almost unanimous. This was in Kashmir. We were sitting, and we were going to shoot this towards the end. So we had a month from the shoot, and Salman and I were debating about, you know, who should voice this special track. And it was unanimous. We thought that, you know, Adnan would do it. There's something about his voice, even though he's not actually done a Qawwali before, but something about his voice, we believe that he would be the best person to sing this track. And not just sing, actually perform it for us. Myself as in the studio and headphones pe full on isko volume karke, because radio, if you do it, you have to sit alone in the studio. Now, we have to talk about a lot about this song after this wonderful song that we just saw and heard. May I please invite on stage the one and only Mr. Adnan Sami. बस इतनी सी तालियां यार, इतना कमाल के रेंडरशन के बाद कमाल है. स्वागत है अदनान भाई. फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे ये बताएं, मुझे ये पता लगा है कि अब तक इससे पहले हमने आपको नहीं देखा था ऐसे किसी बॉलीवुड गाने में, या यहाँ तो इबादत हो रही है. सो इस बार तो मतलब ऐसा हुआ होगा सलमान खान की फिल्म कबीर खान साहब डायरेक्ट कर रहे हैं, तो सर भर भर के नोट बताना पड़ेगा यहाँ पे सब सारे मीडिया के सामने. देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जैसे आपने कहा, मैंने कभी अपना गाना जो है फिल्म में पिक्चराइज नहीं किया, लेकिन सलमान के साथ जो मेरी एक दोस्ती है, एक रिश्ता है. अब बात यह कि पठान हूँ, दोस्ती और रिश्ता, उसमें पैसे का क्या ताल्लुक. अरे क्या बात है यार, जोरदार ताली हो जाए अदनान भाई के लिए प्लीज. इसमें it was completely out of love. Wow, and super. Nothing else. बस मैंने एक बहुत खास condition डाली थी, वो ये थी कि ढेर सारा प्यार दो. अरे यहाँ तो बहुत सारा प्यार हम शोर मिलने वाला है. सलमान भाई ने कल के दिन ट्वीट किया था कि इस फिल्म का ये उनका सबसे ज्यादा फेवरेट गाना है, एंड द फैंस वेंट क्रेजी. आपको भी ट्विटर पे बहुत सारी ट्वीट्स मिल रही थी. It's been phenomenal. I'm very very grateful. मुझे कुछ लोगों ने तो ये भी कह दिया कि मैंने गाना नहीं सुना लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता है. तो यू नो इट्स द लव, इट्स इनक्रेडिबल. अच्छा, वन लास्ट सवाल, एंड दैट इज सलमान भाई के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर किया, कैसा लगा अदनान, बोलो. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा. चलो एक काम करते हैं, सॉरी मत करो सलमान भाई के मारेंगे. लेट्स हैव मिस्टर कबीर खान ऑन स्टेज, लेडीज एंड जेंटलमैन, द कैप्टन ऑफ द शिप. तालियां हो जाए, कम ऑन यार. पहले आप ही लोग हर चीज का भोग करते हैं यहाँ पे, उसके बाद मे आई प्लीज इनवाइट ऑन स्टेज मिस कौसर मुनीर, हु इज द लिरिसिस्ट ऑफ दिस वंडरफुल सॉन्ग, द मैजिशियन आई वुड से, मिस्टर अमर बुटाला, हु इज द सीईओ ऑफ सलमान खान फिल्म्स एंड को प्रोड्यूसर ऑफ बजरंगी भाई जान, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट मिस्टर नंदू आहूजा, हु इज द सीनियर वीपी इंडिया थिएट्रिकल इरोस इंटरनेशनल. जोरदार तालियां पूरे के पूरी क्रू के लिए हो भैया. After the photo op, we have a surprise for all you people over here. Thank you so much. And talking about the surprise, before we all settle down, Adnan bhai, ek bar main chahunga kuch line ho jaye is ibadat rupi gaane se hum sab ke liye. Kya bolte hain sab log? All set? Ho jaye, ho jaye, ho jaye. Full song. Acha, acha. Bhar do jholi meri ya Muhammad. Kya? भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली. भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली. भर दो झोली आका जी, भर दो झोली
नबी जी भर दो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। सुपर्ब, जोरदार तालियां, और ये तालियां ऐसे ही बजनी रहनी चाहिए बिकॉज वी हैव अनदर स्पेशल गेस्ट ओवर हियर मिस्टर विनोद भानुशाली फ्रॉम टी सीरीज। मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा प्लीज। कमाल का क्रू ऑफ द मूवी बजरंगी भाईजान, फोटो ऑप अभी बाकी है। And now it's over to the media. आप लोग अपने प्रश्न उत्तर जो हैं उनको पा सकते हैं। सबसे पहले वहां से, ये जो आपने इतने अच्छी कव्वाली सुनाई हमें जी, ये कंपोजिशन आपकी थी या प्रीतम साहब की, या मिलजुल के किया आपने? जैसे अभी कबीर जी ने बताया था कि इट इज बेस्ड ऑन अ वेरी वेरी ओल्ड ट्रेडिशनल कव्वाली एंड देन प्रीतम कंपोज्ड ऑन इट एंड उसमें उन्होंने अपनी जिद्दत उसमें शामिल की, तो दैट इज व्हाट इट इज। दिस मूवी मेक ब्रिंग टू इंडियन सिनेमा व्हाट चेंज। या जी वो तो बहुत ही, मतलब मैं कुछ कहूंगा तो साउंड वेरी पॉम्पस। आई थिंक आई जस्ट होप दैट इज अ फिल्म दैट्स अप्रिशिएटेड बाय ऑडियंसेस। एक सलमान के लिए एक अलग किरदार है इसमें एंड इट्स अ वेरी वार्म sort of moving story of human relationships and it's told in a very entertaining and engaging manner. I think the audiences will definitely enjoy it. After that, if some change occurs, that's something that, you know, I definitely cannot say. इस फिल्म में से पहली बार बहुत सी चीज़ें हो रही, जैसे अदनान विल बी लेकिन स्क्रीन पे आएंगे पहली बार फॉर अ सॉन्ग, कवाली पहली बार गा रहे हैं, और ये जो दरगाह है आई थिंक सो देव वहाँ पर भी पहली बार ऐसे शूट हो रहा है, तो वुड यू लाइक टू शेयर समथिंग ऑन दिस पर्टिकुलर? जी आई मीन यू राइट, लॉट्स ऑफ फर्स्ट। ऐशमुकाम दरगाह में पहले कभी शूटिंग नहीं हुई है, लेकिन इतनी खूबसूरत लोकेशन है, इतना खूबसूरत दरगाह है वो, कि जब हम आ गए आई न्यू दैट दिस इज़ द राइट लोकेशन फॉर अस टू शूट दिस वेरी वेरी सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ द फिल्म। तो हमने उनसे बात करी और कश्मीर में वैसे भी एवरीबडी वॉज वेरी हेल्पफुल एंड कोऑपरेटिव एंड दे मोर देन वेलकम अस टू शूट ओवर देयर। देन यस, वी सीइंग अदनान फॉर द फर्स्ट टाइम परफॉर्म हिज सॉन्ग ऑन स्क्रीन, दैट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस बिकॉज जो ट्रैक है वो एक बहुत ही मूविंग ट्रैक है और एक फिल्म में भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट पे आता है। तो हम ऐसी एक शख्सियत चाहते थे जो इट्स नॉट ओनली अ वॉइस बट ऑल्सो फेस, वी वॉन्टेड द क्रेडिबिलिटी ऑफ अ गुड मैन सिंगिंग दैट सॉन्ग एंड सो अदनान वॉज अ यूनानिमस चॉइस एंड आई थिंक यू विल इंजॉय द सॉन्ग इवन मोर व्हेन यू सी इट इन द नैरेटिव ऑफ द फिल्म। Adnan, do you feel this is that moment when I'm speechless? Which is very rare. I don't know how to respond to that. Kabir, it's being said that the way you have presented Salman Khan in the promos from what we've gathered so far, that you presented Salman Khan in a very different manner from what the way he has been done in the last few films, because there had been a stereotype of Salman being presented in action format and all those action scenes, which are not there, and which is a refreshing change as well. Many are loving it. So was it a conscious decision on your part to present Salman Khan differently? It wasn't a conscious decision to present him differently. It was just a conscious decision to follow what is true for this story. And in this story, he would have to be different from, say, the films that he's been doing for the past 7-8 years. And this is something that both Salman and I both sort of instinctively, wanted to portray this character in a certain way. So yes, I think the glimpses that you're getting of his character from the trailers and the songs
is and people are reacting to it, and they are understanding that it is going to be a very different character for Salman. But I think ultimately it's, you know, let's wait till the film comes, because har film se pehle hum yehi bolte hain alag hai alag hai alag hai. India Pakistan, the way the entire theme somewhere is India Pakistan as well. Off late we've seen a lot of resistance from both the countries. There are lot has been happening in terms of television battles are happening as well, in terms of newsroom television battles are happening as well. Do you think that maybe this film can add in terms of people to people contact, or do you feel that there may be some resistance from certain quarters as well? No, I feel that the newsroom battles that you're talking about, they are in very bad taste. They just bring in this whole element of jingoism and you know, chest thumping, which is distaste in civil society. And in some sense, this film is a reaction to that. This is something I've always felt very strongly about. We all have, and I also feel very strongly against what, say, the establishment of Pakistan is doing in some quarters. But we cannot take that and put that responsibility on the people of Pakistan. The whole point of this film is that ultimately the common man is the same, whether he's on this side of the border or that side of the border. And there's terrorism, both of... So I think... if there's going to be criticism from some quarters, so be it, because this is a film that Salman and I truly believe in. I mean, the politics of this film is something that both of us stand by very strongly. Yes, of course, we'd love to. I mean, that would be the whole point. Yeah, Kabir Khan here, what's the social message of this movie? You know, I find it very pompous for a filmmaker to say there's a social message. There is something that in the film that we're dealing with, and it is essentially a nice, engaging, entertaining film, and at the end of the film, if some people take away a message from it, great, they probably will enjoy the film even more. But I cannot really articulate and say this is the message of the film, because ultimately it's for the audience to take away from the film, and if they don't take it away, then that's my failing as a director. Mr. Ahuja, the message of the film is very profound, actually. The message is, go watch it. Today it's been confirmed, so is there be any change in the marketing strategy? Major release along with the which film? Which film is this? With our films, are you 1 year ahead of us? Achha. That's 2016, Sultan. Not Sultan, I'm talking about Rais. With Rais and Sultan, right now there's a clash of days. That's how difficult or easy it is to work with Salman? I think it's a process. You really don't say whether it's... Tell me both the sides of it. We would like to know both the sides. You mean you want me to articulate Salman's side? I think he found it brilliant working with me. He couldn't work with anybody better. From my side, you know, I guess probably this question is stemming from the fact that there was a lot of talk in the media when we were doing Ek Tha Tiger, that there was a lot of sort of tussle between the two of us. Yes, there was. And honestly, I always say that if there is no tussle between the director and the actor, like if my actor did not argue and sort of, you know, discuss with me the scene, I'd be worried, because then I have a brain dead actor who's ready to do anything I want. It shows that there's a certain involvement. And yes, in a film like Tiger, there was a certain clash of, approach that we wanted to take for the film. That was the first time we were working together. But by the end of Tiger, I think we both understood each other very well. And that's why this second collaboration. And this second collaboration also came out of the fact that because we understood each other, and I realized there are certain things that Salman feels very strongly about, is why I approached him with Bajrangi Bhaijaan. And in this film, it's been a party throughout. We've had great fun shooting this film. It's been a very positive journey. And I think ultimately that positivity shows on screen. Kabir ji, Bajrangi, it sounds that Hindu, and Bhaijaan sounds like Muslim. Whether he acted as a Hindu or Muslim, let's know that for Salman. Ji, ticket khareed ke dekhiye. Kabir, the festive season is usually booked by the Khans. Like, it's an unsaid norm of the industry now. So, as a part of the industry, do you think this monopoly is good for the business on the whole? It's not a monopoly. It's basically when there's a big event film, for a studio, you know, for Eros, obviously you want to release on a holiday, because there's going to be a bigger audience coming for that film. So therefore, it's not like, you know, people are monopolizing it. The whole industry sort of is working towards then getting those tentpole productions on holidays. You know, even in Hollywood, the holiday season films are different. So it's natural that a big film that is reaching out to a very large audience gets released on a holiday. सवाल ये कि प्रीतम ने क्या इस गीत को पहले पाकिस्तान के कवालों से रिकॉर्ड करवाया था, फिर बाद में आपकी एंट्री हुई इस पर्टिकुलर सॉन्ग के लिए?
अच्छा ये प्रीतम से ही पूछना पड़ेगा। नहीं, एक प्रेस रिलीज के दौरान ये बताया गया था कि कव्वालों ने वहाँ के पाकिस्तान के कव्वालों ने गाया, फिर नहीं, आई थिंक आप कंफ्यूज, देखिए हर गाना जो होता है जब हम जब बनाते हैं ना तो फिर एक स्क्रैच रिकॉर्ड होता है बिकॉज टू जज कि क्या काम कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। एक बार स्क्रैच रिकॉर्ड हो जाता है फिर हम फाइनल वॉइस रिकॉर्ड करते हैं, तो मे बी यू टॉकिंग अबाउट अ स्क्रैच रिकॉर्डिंग। नहीं, वो उसमें लिखा था कि पाकिस्तान के कव्वालों से रिकॉर्ड किया गया, फिर सलमान ने अदनान को प्रेफर किया, देन अदनान ने फिर इस गाने को रिकॉर्ड किया। सर आप फिर वो राइटर से ही पूछे क्या असली कहानी है। नहीं, वो प्रीतम साहब के आगे नहीं, अगर किया है तो बड़ा स्वीट किया है। अच्छा, दूसरा ये सवाल है कि आपकी जो स्टाइलिंग है इस पर्टिकुलर गाने में वो थोड़ी डिफरेंट है, कैप वगैरह, तो थोड़ा उसके बारे में बताएं। देखिए जो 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 प्लॉट है, जो सेटिंग है, वो कश्मीर में है, और फिर जो वहाँ पर जिस तरह के का लिबास पहना जाता है, और ख़ास तौर पे ये मद्देनज़र रखते हुए कि एक दरगाह में ये पिक्चराइज किया जा रहा है, तो उसी के हिसाब से जो स्टाइलिंग थी वो अपनाई गई थी और उसी हिसाब से हमने उसको पेश किया था। A question that probably everybody wants to ask here is, where is Salman Khan? I mean, usually whenever there's a press conference, Salman is at the forefront. This time, is there a change in the promotion strategy considering a lot is happening on the web and we don't see him here? No, I mean, he's not going to be there at every single launch. Salman right now is shooting for Prem Ratan Dhan Payo. And since this is a music launch and, you know, the star of the evening is Adnan, we wanted to do it with Adnan. You're not happy with just the two of us? We love the song. In fact, my next question is to Adnan. Adnan, in Pakistan, we've heard of, you know, Riaz Ali Qadri and of course Nusrat Sahab, and you know, there are a lot of kawals there. So did you specifically style the way you're going to be singing this song, the way you sang this song on a particular, say, a kawal? And how difficult is it to be a kawal, considering when you're not one? Well, you see, one thing that I've always tried to avoid doing is emulating anybody. And even though it's the first time that I've sung a qawwali, I wanted to find my own space and my own identity in it. I have, of course, listened to an innumerable amount of qawwals throughout my life and admired all of them. And they're phenomenal. But the point was that if, and I think I can safely say from Salman's perspective and Kabir's perspective, that if they had in their mind thought that they wanted my voice, then they wanted me to bring in a certain element of my own in order to be able to identify me in a different perspective, as opposed to me just simply doing a take on some other qawwal, then it would be very easy to just request them to do it. So I brought in my own element, I found my own space. I've never done a qawwali before, so it was a challenge. But I'm very happy with the experience. And of course, at the end of the day, being classically trained, in Indian classical music, becoming a qawwal in the picturization itself was it was different for me, and yet I was, you know, music is music at the end of the day. Guys faced during the climax shoot, can you just tell us something about that? I don't call them difficulties, yeah, the logistical issues, because we were shooting at a location which was high in altitude. It was at the base of the Thajwas Glacier, which extends from about 10,000 feet to 11,000 feet above sea level. So yes, it was, and you know, I guess it's because of my documentary days or my trekking days, but I'm always looking out for, much to Salman's displeasure, locations which are inaccessible. So it was about an hour's trek away from the nearest road. So that used to be, but I guess it's all part of the game. That's what makes it special, and that's how you reach special locations. And ultimately, when you see it on screen, all the trouble taken to reach that location is worth it. You revealed that there are 7 songs in the album of Bajrangi Bhaijaan. So when can we expect the music album to be launched? We'll be sort of giving you a song by and by. Every 4-5 days, every week, one song will keep coming out. So I think just wait and watch. Yeah. And the second question is, there are reports that you have shot for a special Eid song titled Eid Mubarak. So is there any truth to that, and could you
speak about? As and when we announce it and launch it, you'll see it. I am Rajesh Kumar Singh from BollywoodTrade.com. You've been constantly referring to the term the politics of this film, but we don't know what is the politics of that film. So what is the politics of this film? Sir, same thing. Ticket khareed ke dekhiye. Anand, of course, we still remember and enjoy that one song you sang, which was Lift Karade. In a sense, it was your call to God through your talent. This one is in similar, you know, it has a similar tone. It's a Sufi song. Do you expect the same fate for this song to be so popular as and when it grows? I think as an artist, whatever work I do, I always expect the best. I have a lot of faith in the music of the film, and I've done my best. I've loved the song. I'm very grateful to Salman and Kabir for giving me this song, and I really wish that, and I put my heart and soul in it, so I really wish that people love it as much as I've loved composing it, singing it. And so that's all I can pray for. Locations are beautiful, I think, in the song. So could you please tell us the exact locations, where exactly it was shot? And secondly, Salman as an actor, I think, is coming across in a very different light. Be it your look in his eyes, the body language is very different from what we've seen him in the past. So as an actor, if you have to just speak about Salman Khan, please. And the first part of the question, this is at the Aish Mukam Dargah, which is about a 45-minute drive from Pahalgam. It's the first time a song is being picturized over there. In terms of are you talking about the location where we shot the song? So those are, I mean, from different parts of the film. The song itself has been picturized at the Aish Mukam Dargah. And then, of course, we've shot in Aru, in Chandanwadi, in Thajwas, outside Sonmark, in several locations, Kashmir. Salman as an actor, he's this is one performance which I really feel is very consistent in character, and it's definitely a unique character that he's played. So again, I don't want to say much because it sounds like rhetoric before the release, but I'm just waiting for people to see it and judge for themselves. I'm going to steal all the mics away now. Ore. Mai vinichi. Let him come, Madhav, say. उसपे काम चल रहा है और काफी काम हो गया है. जब तक समय गुजरा है ना, उतना ही काम हो चुका है, वो भी अनकरीब होगा. ओके, वो देवी जी, बस लास्ट सवाल आपके ऊपर. हाँ, रोमांटिक गाने जो हैं वो तो मेरी जान है. ये भी अगर देखा जाए तो एक अलग किस्म का रोमांस है, लेकिन ऊपर वाले के साथ. तो रोमांस के अलग अलग रंग होते हैं. ये सबसे बड़ा रोमांस है मेरे ख्याल में, जो इंसान ऊपर वाले के साथ करता है. तो रोमांटिक गाने तो मैं गाता ही रहूँगा, चाहे वो एल्बम में हो, फिल्म में हो. लेकिन इस वक्त जो मेरी दुनिया का जो सबसे बड़ा रोमांस है, जो हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा, वो है ऊपर वाले के साथ, और वो ये गाना है. सुपर, थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन. इस गाने को आप भी लिप सिंक करें और देखिए ऊपर वाला कैसे सुनता है आप लोगों की. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम.
गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन, बहुत बहुत शुक्रिया थोड़ा इंतजार करने के लिए। सलमान सर भी आ चुके हैं और आज की रात जुम्मे की रात बहुत शानदार होगी। सारे फोटोग्राफर्स यहाँ पे आ चुके हैं। वी गॉट अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ सेलिब्रिटीज दैट आर ओवर हियर, बट मैं आपको ज्यादा वेट नहीं करवाऊंगा। सलमान सर, ऑन बिहाफ ऑफ सलमान खान फिल्म्स एंड एरोस इंटरनेशनल, यार एक सेकंड रुक जाओ, पहले तालियां तो मार दो, इतना एफर्ट किया हम लोगों ने। लेट्स ऑल हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज, थैंक यू वेरी मच। एंड आई वुड नाउ लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज सलमान खान सर। वी बीन वेटिंग यू फॉर यू सर, प्लीज। वाह कमाल है। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। अच्छा ये फोटो आप बाद में कर लें या पहले आपको करना है? एक सेकंड, चलो पहले कर लो एक। सलमान सर, हाउ डू लाइक द एंटायर सेलिब्रेशन? शानदार, पूरा ब्यूटीफुल। आज का जश्न का माहौल ही ऐसा था और आज जो गाना आने वाला है, दिस इज समथिंग एक्साइटिंग, इट्स प्रमोशनल, इट्स नॉट इन द फिल्म, लेकिन लोग काफी बेसब्री से वेट कर रहे हैं। तो सम थॉट्स अबाउट द सॉन्ग आज की रात। ये जो गाना है, आई थिंक दैट ये गाना इस फिल्म का बेटर गाना है। हमको काफ़ी इंसिस्ट किया गया था कि एक गाना कर लो प्रमोशन के लिए, एंड आई केप्ट ऑन सेइंग नो कि इस फिल्म को एक और गाने की ज़रूरत नहीं है प्रमोशन के लिए। फिर जब हमारे दादा प्रीतम दादा ने हमको ये गाना सुनाया, हम थोड़े से ग्रीडी हो गए, और गाना फिल्म के साथ फिट होता है, फिल्म में नहीं है वो, हम बाद में देखेंगे। अगर फिल्म 4-5-6 हफ्ते चल गई तो फिल्म में डालें या ना डालें वो अपन पॉपुलर वोटिंग के ऊपर करेंगे, बट फिलहाल ये गाना आज की रात, आज की रात, आज की रात पार्टी हुई है, सेम थिंग। सो दैट सॉन्ग क्या है? आज की पार्टी मेरी तरफ से। तो ये गाने का टाइटल है आज की पार्टी मेरी तरफ से। ये हमने रिकॉर्ड किया, शूट किया, और अब दिखा रहे हैं इनको? नहीं दिखा रहे। नहीं सर, पहले एक आध लोगों को और बुला ले स्टेज पे। आई वुड लाइक टू कॉल कबीर सर ऑन स्टेज, इनके लिए भी तालियां हो जाए। ये जो कॉम्बिनेशन आप दोनों का बनते जा रहा है, इट्स बिकमिंग लाइक दिस कोलोसल बॉलीवुड के अंदर। सो यू नो, जस्ट वर्किंग विद सलमान खान और बजरंगी भाईजान, बोलते ही लोग पागल हो जाते हैं सोशल मीडिया पर, सब जगह पर, यू नो द एक्सपेक्टेशन इज स्काई हाई। यू आर एक्साइटेड आई एम श्योर, आर यू अ लिटिल नर्वस एट ऑल? थोड़ा सा? नो, आई एम नॉट नर्वस एक्चुअली, बिकॉज आई थिंक जो फिल्म हमने बनाई है हम दोनों को बहुत पसंद है। वी रियली लव द फिल्म दैट वी मेड एंड रियली हैप्पी अबाउट इट। तो नर्वस नहीं है, एक्साइटमेंट है दुनिया को दिखाने के लिए, और बस तो है। 3 साल पहले मैंने एग्जैक्टली यही बस एक्सपीरियंस किया था, एक था टाइगर के साथ जो ईद पे हम आ रहे थे। थोड़ा सा बढ़ गया है, थोड़ा सा बढ़ गया है, और इस बार आई थिंक उससे भी ज़्यादा बस है। सो लेट्स होप एवरीबडी इन्जॉयज द फिल्म। मुझे सबसे खूबसूरत बात ये लगती है कि एक गाना हो, सलमान सर के इंटरव्यूज हो, देयर इज ऑलवेज दिस एक्साइटमेंट दैट्स हैपनिंग फॉर द लास्ट मंथ। सो दिस हैज बीन वेरी नाइस टू सी ऑल्सो। हैव यू बीन आस्किंग अ लॉट ऑफ योर फ्रेंड्स ऑल्सो, यू नो, कि यो नया दौर जो आ गया प्रमोशंस का, हाउ टू हैंडल दिस एंड व्हाट वी शुड डू एंड ऑल दैट? आई थिंक दैट हैट्स ऑफ टू यू नो सलमान, हाउ ही कैन हैंडल दैट लेवल ऑफ इंटरव्यूज एंड लेवल ऑफ इंटरेक्शन। आई थिंक इट्स अ लॉट। ही ऑल्सो हैड टू डू इट, बट ही इज कंप्लीटिंग द फिल्म राइट नाउ। हां, सो आई थिंक आई कैन एस्केप बिकॉज़ आई कैन ऑलवेज। सो आर यू अ लिटिल स्ट्रेस्ड राइट नाउ बिकॉज़ ऑफ कंप्लीटिंग द फिल्म? नो, नॉट एट ऑल, इट्स ऑल इन कंट्रोल, इट्स ऑल डन। सो एंड ऑलवेज बेटर टू हैव सलमान डू द फ्रंटिंग इन फ्रंट ऑफ द कैमरास। बिल्कुल। और एक और जनाब है, आपको दादा बुलाया तो मैं भी अब आपको दादा ही बुलाऊंगा। आइए आइए सर, प्रीतम दादा आपके लिए।
हावी सर खुश? एकदम खुश। तो सलमान सर तो खुश हो गए गाने के साथ, कबीर सर तो है ही, लेकिन ये गाने का निर्माण, गाने की थॉट, गाने की सीड, एवरीथिंग इज यू। ये कहाँ से आया, कैसे आया और कहाँ पे आ गया? नहीं एक्चुअली ये मैं बताऊँ ये एक दिन दादा एक दिन अपने खिड़की में 6 माले पे खड़े थे, एक हाथ में इनके फ़ोन था, फ़ोन पे बात कर रहे थे और एक हाथ में ये सोच रहे थे और गाना लिख रहे थे पेपर पे। लिखते लिखते उन्होंने देखा कि एक मकड़ी यहाँ पर है, कैटरपिलर। दिस इज एन एक्चुअल स्टोरी? या अच्छा, कैटरपिलर को ने जहाँ पे लिरिक्स लिखे थे उन्हें कैटरपिलर को एकदम ऐसे उठाया और पेपर पे और 6 माले से फोन पे। इज दैट ट्रू सर? फिर रियलाइज किया कि जिसको फेंकना था वो तो हाथ में ही है। अच्छा प्रीतम दा की एक कहानी मैं सुनाता हूँ आपको। ये थॉट, आधा थॉट यहाँ से आया, आधा थॉट इन्होंने गाड़ी खरीदी, इन्होंने गाड़ी खरीदी, चले गए पार्टी में, वापस आए और फिर नेक्स्ट डे इनको एहसास हुआ कि यार मैंने गाड़ी खरीदी थी, गाड़ी कहाँ है? ये पुलिस स्टेशन चले गए और इन्होंने कंप्लेन लॉन्च किया कि मेरी गाड़ी किसी ने चोरी की। एक्चुअली ये जहाँ पर गए थे पार्टी में वहाँ पर गाड़ी छोड़ आए, इनको खुद को बिलीव नहीं हुआ कि मैंने गाड़ी खरीदी, कि मेरे पास एक गाड़ी है। तो ये इस गाने का थॉट वहाँ से आया है। Actually, that's brilliantly original. क्योंकि आज क्या पार्टी मेरे नाम ना? आपकी तरफ से आज की पार्टी मेरी, आज की पार्टी मेरी तरफ से। तो जब पार्टी में गए थे वहाँ पे इनको ये थॉट आया। प्रीतम दा, I have to ask you this question. एक टाइम ऐसा था जब ये गाड़ी में रात रात को, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, 2 बजे रात को विंडोज डाउन करके, पुरानी गाड़ी होती थी इनकी, एंड यू शुड लिसन टू म्यूजिक लाउड एंड लोगों का रिएक्शन देखते थे। यस, डू यू स्टिल डू दैट? विंडोज डाउन करके? हाँ, वो गाड़ी नहीं है, कोई और गाड़ी है, बैठे अभी। यू स्टिल डू दैट? तो ये एक्चुअली आई वुड लाइक टू से दैट आई एम एक्सट्रीम बिकॉज आई हैवंट कम फॉर द अर्लियर थिंग, आई वाज गिविंग वर्किंग ऑन द सॉन्ग ओनली। आई हैव टू से इन फ्रंट ऑफ द फुल प्रेस दैट दिस इज द मोस्ट एक्साइटिंग स्क्रिप्ट आई हैव वर्कड इन। इट्स अ ब्रिलियंट स्क्रिप्ट, आई कैन वाउच फॉर दिस स्क्रिप्ट, यू कैन रियली, इट्स, मैंने जब से मैं ये स्क्रिप्ट पढ़ा हूँ तब से मैं कबीर का, दादा ने वाउच किया ना, तब कोई कुछ नहीं बोलेगा। दादा बोले, दादा ने वाउच किया, कौन? प्रीतम दादा, प्रीतम दादा वाउच किए स्क्रिप्ट के लिए, बस अब एवरीबॉडी क्वाइट। दादा दादा, यू नो आई वांट टू स्टॉप यू फॉर 1 सेकंड, वी हैव टू गो लाइव विद द सॉन्ग राइट नाउ। यू स्टॉप दादा, सर सर प्लीज सर। सो व्हाट वी विल डू इज वी विल टेक आवर सीट फॉर 2 सेकंड्स एंड देन वी विल प्ले द सॉन्ग एंड देन वी विल दादा कंप्लीट, ही इज सेइंग समथिंग। अच्छा कंटिन्यू सर। मीका बाजी, तालियां हो जाए मीका सर के लिए। सिर्फ गाना दिखाएंगे नहीं यार, वी विल हैव अ लिटिल परफॉर्मेंस। प्रीतम दादा प्लीज कम बैक ऑन स्टेज। अब ये जो जुगलबंदी होगी, पार्टी है उसी लिए। यस, ये अभी जुगलबंदी होगी। अब ये जुगलबंदी हुई कैसे? आपको फोन किया या आप उनके घर पे थे, ये कैसे हुआ सडनली? पहले तो मैं सलमान भाई का थैंक्स करता हूँ कि आपने फिर मौका दिया गाने का, और और इतना दादा बहुत तड़पाते हैं यार। मैं कनाडा में बैठा था, वहाँ से मैंने रिकॉर्डिंग करी है, और ये सिर्फ बोल के लाइन, उसके बाद फ़ोन उनका ऑफ हो जाता है या उठाते नहीं फ़ोन, और फिर एक बार भेजा उसके बाद लिरिक्स गलत हो गए। अब मेरा पूरा चांस था कभी ये गाना मेरे हाथ से जाने वाला, बिकॉज लिरिक्स गलत भेज दिए, फिर अच्छे लिरिक्स भेजे, फिर बोलते नहीं तुम नकाश की तरह नहीं गाओ, मैं एक क्यूट ट्रैक गा के इन्होंने भेजा। फिर आज की पार्टी मेरी तरफ से, तो बोलते इसको फॉलो करके गाना आपको। दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग, यू नो व्हाट, पर मैंने समझ लिया कि कैसे गाना, तो बट गाना बहुत अच्छा है और बहुत ही बढ़िया पिक्चराइज हुआ है। सलमान भाई बहुत ही यंग हैंडसम लग रहे हैं, मेरे छोटे भाई लग रहे हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा है। एक बार प्रीतम दादा के लिए, सलमान भाई के लिए जोरदार तालियां। और जब भी मैंने प्रीतम दादा के लिए गाना गाया, हमेशा आप लोगों के आशीर्वाद से प्यार से गाना सुपर हिट हुआ है, और जब भी सलमान भाई के लिए गाना गाया और हमेशा गाना सुपर हिट हुआ है। सो इंशाल्लाह ये गाना भी हमारा सुपर हिट होगा। थैंक यू सो मच, थैंक यू सलमान भाई। मीका भाजी स्टेज पर प्लीज रह जाओ, एंड प्रीतम दादा आई लाइक टू कॉल यू बैक ऑन स्टेज। यार एक मेरी सलमान भाई के साथ फोटो खींच दो।
अच्छी वाली फोटो। Co-producer Bajrangi Bhaijaan, then we'll complete the entire list of celebrities today on stage. आपको एक्सट्रीम लेफ्ट पे दिखाई दे रहे हैं शबीर अहमद जी, जिन्होंने लिरिक्स लिखे, इनके लिए भी तालियां हो जाए। फैंटास्टिक लिरिक्स वंस अगेन। एंड आई एम ओपनिंग नाउ द क्वेश्चंस टू द मीडिया। जो भी कोई सवाल करना चाहता है प्लीज। सर अमर को तो सर हमने बोल दिया सर जी। डू आई सी अ हैंड एनीवेयर? हाय सलमान, आलोक हियर फ्रॉम ओएफएम। ईद का सेलिब्रेशन है, नंद ताबड़तोड़ गाना भी है, सभी थिरक भी रहे थे अभी आपके साथ। ईद की कुछ खास मेमोरीज अगर आप शेयर करना चाहें जो फिल्मों से पहले बचपन की रही हो, अगर आपके जहन में हो। अगर आप सर, हमारे घर में तो हर त्यौहार की एक एवरी टाइम कुछ ना कुछ अलग मेमोरीज हैं। तो हमारे लिए ईद, दिवाली, नवरात्रि सब एक ही है। तो हम तो मौका ढूंढते हैं सेलिब्रेट करने हमारे फैमिली में। मेमोरीज तो बहुत हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मज़ा आता है जब छुट्टी मिलती है और पूरी फैमिली गैदर होती है। तो जब मम्मी खाना बनाती हैं, सब भाई बहन, उस वक्त भाई बहन थे, अभी फैमिली बहुत बड़ी हुई है, तो जितने भी बच्चे हैं वो सब घर पे आते हैं। अब उनके भी दोस्त हो गए हैं तो उनके भी दोस्त घर पे आते हैं, तो एक बहुत बहुत बड़ा सेलिब्रेशन होता है। इस गाने को फिल्म में आप क्यों नहीं डाल रहे हैं? 6 हफ्ते का इंतजार क्यों किया जा रहा है? ये तो काफी कैची सॉन्ग है वैसे। एक ये वर्जन है गाने का और एक दूसरा वर्जन भी शूट किया है फिल्म के हिसाब से। अभी वो नहीं जाएगा क्योंकि जो फिल्म का की जो एंड है बहुत ही खूबसूरत है। जब आप देख लेंगे फिल्म को, उसके बाद जब फिल्म इंशाल्लाह एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर होगी, उसके बाद एक नॉवल्टी के हिसाब से वो जो दूसरा जो गाना पिक्चराइज किया है वो हम देखेंगे, सोचेंगे ऑन पब्लिक डिमांड के डालें के नहीं डालें। वैसे अभी नहीं डालने के रीज़न हैं दो, मेरे फादर और कबीर खान। वो आर्टिकल इन्होंने ही डाला होगा ताकि कंफर्म कर दे, उसकी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि हम सब एग्री करते हैं। सलमान भाई, कुछ आर से पहले आपने कहा था कि आप खुद को एक एंटरटेनर मानते हैं। एग्जैक्टली ये जो अभी सॉन्ग जो अभी पेश किया गया काफ़ी इंटरटेनिंग सॉन्ग है और आई होप कि काफ़ी इंटरटेन करेगा ऑडियंस को। तो एग्जैक्टली आई होप मतलब आई होप आई श्योर ये ऑडियंस नहीं है। या आप अपने आप को ऑडियंस से अलायदा समझते हैं? No, I said कि जो है ये definitely did you enjoy the song? Yeah, of course, it was fantastic. Yeah, because when I heard it, I enjoyed it myself. So if I enjoyed and you've enjoyed it, sir, आधी population तो यहीं पे हो गई सर। दो में 50-50% 100% हो गया। Great. और जिन जिन ने ये गाना नहीं enjoy किया है, हाथ उठाइए। सर, हाँ, मिक्का पाजी ने मेरा गाना चुराया है। तो ये शोर शॉट हिट है सर। मैंने बहुत कोशिश की इस बार फिर से बहुत कोशिश की कि ये गाना मैं गा लूं। आपने प्रॉमिस किया था अगेन, ही अगेन बीट मी टू इट। अच्छा सो सर, इवन लास्ट टाइम जुम्मे की रात भाई ने बहुत अच्छा गाया था और मैंने भाई को बोला था आप अपनी आवाज़ में निकालना, बहुत कमाल गाया। तो मुझे याद है तो मैं जकार्ता मलेशिया में बैठा था, तो इनका रात को 12:30 बजे कॉल आता है,
तो सच कह रहा ना कि मैंने अच्छा गाया? हाँ भाई, आपने अच्छा गाया। अच्छा, इसको दोबारा से सुनो और गाना रिकॉर्ड करके भेज। नहीं, ही कॉल्ड मी अपन हैंगओवर, तेरे भाई बहुत अच्छा गाना गाया अपने हैंगओवर। ऐसे एक और भी गाया है मैंने। इसे कौन सा? ऐसे जुम्मे की रात है। पैनिक। उसके पहले तीन दिन पहले मैं ट्वीट कर चुका था कि मेरा गाना आ रहा है, सुपर हिट गाना, सुपर हिट। उसके बाद भाई ने जो मुझे तीन दिन टेंशन दी, और मैंने भूषण को लेके सबको कॉल कर रहा हूँ, यार क्या हो गया, मेरा गाना निकाल दे, क्या बात कोई कोई मुझसे गलती होगी। बोलते नहीं यार, तेरा गाना आ रहा। मैं क्या, नहीं, भाई ने बोला कि नहीं अभी रुक जा, ट्वीट मत करना अभी। ओके, सलमान भाई, बात करें आपकी पिक्चर इस बजरंगी भाईजान की, इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग सोशल मैसेज लिए हुए है, सो हम कह सकते हैं कि क्या आप आपकी आपका नज़रिया काफ़ी फिलोसफिक होता जा रहा है? अबे, ये कौन सा क्वेश्चन है यार, बोरिंग सा। इंटरटेनिंग फिल्म है, हमारी फिल्म को डुबाओ मत तुम। सोशल मैसेज, और ऐसा लग रहा है कि कोई हम कुछ पकाओ कोई फिल्म बना रहे हैं। इट्स अ ब्यूटीफुल नोबल फिल्म यार। वो जो हमारा जो एक आता है अभी, हर फिल्म के अंदर रोमांस, कॉमेडी, ड्रामा, एक्शन होता है ना, इसमें भी वही सब है, लेकिन इसका बैकड्रॉप जो है वो बहुत लार्जर देन लाइफ है, और पॉजिटिविटी बहुत है इस फिल्म के अंदर, समझे आप? आई मीन, बजरंगी भाईजान ही आपको एकता की फीलिंग देता है कि नहीं देता है? है ना? नहीं देता आपको? सर, एक्चुअली मिस्टर खान रिसेंटली टोल्ड मी इन एन इंटरव्यू दैट ही इज डाइंग टू सिंग अ सॉन्ग फॉर बजरंगी भाईजान, बट यू हैवंट गिवन द एंटायर एल्बम टू हिम, एंड बट ही इज, सो कुड यू प्लीज टेल अस दैट व्हिच सॉन्ग मिस्टर खान विल बी सिंगिंग? दिस इज द सॉन्ग you're singing, are you singing this is the song and the selfie song also you'll be singing that? So when will that be out, sir? Are they not letting me sing it? Are no, I was ready to go to Karjat also. he was not allowing me to go. How is he ready to go to Karjat? He's not given us the final tracks, and he's going to come there and teach me the song and make me sing it before giving us our master. Ye sab dada log hain, in log. The title of the film gives a sense of unity, but there are certain religious groups which are kind of opposing it. They are not happy with it. Does it bother you? It doesn't bother me at all, because I don't think that any religious group will do something like this. Because if they are a religious group, so this is the basic thing that they know, that every religion respects the other person's religion. Aap dekho, in Bandra ke andar, Bombay ke andar, aap jahan pe bhi jaoge, मौलाना विल बी सिटिंग एट एवरी गणेश विसर्जन, हर गणपति के ऊपर, यू नो, पीपल विल बी देयर, अंडरस्टैंड? सो इट्स अ, टुडे वी आर ऑन अ डिफरेंट लीग ऑल टुगेदर। आई डोंट थिंक दैट एनी रिलीजियस ग्रुप, नो चांस, कैन एवर डू समथिंग लाइक दिस, बिकॉज एवरी रिलीजन प्रीचेज ओनली वन थिंग, टू फॉलो योर रिलीजन एंड टू बी रिस्पेक्टफुल एंड टू रिस्पेक्ट द अदर पर्सन एंड द अदर पर्सन्स बिलीव्स एंड रिलीजन, है ना? So who are these people who are protesting? So then how can any, I don't think anyone can protest on this. If you're saying religious groups are doing that, there's no chance. Don't malign them, please. No, you can't say this. You can't do all this. Yeah, please, yeah. Aisa lagta hai aapko ki koi religious group kuch bolega on such on peace? Islam means peace. Islam means peace. So what are they protesting against? That a Hindu name cannot be combined with a Muslim endearment. Is there any logic in that? So should we even spend 2 seconds discussing that? The whole point of the title is that this is the greatness of India. So we should not even waste time on, you know, fringe elements. I don't believe. Ye galat information leke aaye. That's what I'm saying. They're definitely not religious organization. They're just some. Tell me one person who believes that this could be a religious thing, who's taking objection. No, does anyone? Raise your hand. Are you saying that any religious group would go against peace, against harmony, as in Hindu Muslim bhai bhai living together?
तो इसको तो निगेट कर दिया उन्होंने, करेक्ट? Song today, and there was a song that was launched last time, which was a Qawwali. What about, where has that reached? Where the Sabri brothers are opposing that over copyright issues? Not the Sabri brothers. They've deceased. These are somebody from their family. And if there is any issue, this is a traditional Qawwali which was made famous by the Sabri brothers, the late Sabri brothers. And this is a Qawwali that both Salman and I have heard since our childhood and loved. And this is our rendition of that Qawwali. And if there is any legality issue, I'm sure we'll look after that. I don't think, Kabir. I mean, Sabri brothers, you know, this Qawwali we've heard since we were children. And I think it's the most beautiful Qawwali. And I don't think the people who sung this Qawwali and written this Qawwali, their family people will do something like this. No. They'll want it to go on and on and on and on. I don't think so. I don't believe what you're saying. At all. I mean, it's like you saying that later on, my grandchildren, you know, will disrespect being human. Yeah, Salman. सलमान जी सर, आपकी और करीना की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को हमेशा पसंद किया जाता है, तो केमिस्ट्री सर इस बार नई ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री किस सर आपने रिक्रिएट किया? सर देयर इज नो केमिस्ट्री ओनली सर, दैट्स व्हाई आई एम कॉलिंग अ बहन जी इन द फिल्म। ओके, अरे सर पूछो ना, क्या पूछ रहे थे? पूछिए सर, क्या पूछ रहे थे? इस बार आपने नई ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री किस तरह से रिक्रिएट किया? सर जब मैं परफॉर्म करता था ना, तो मैं भूल जाता था कि उनके नाम के आगे खान लगा है, उनके नाम के आगे खान है। जैसे शॉट खत्म होता था तो वो खान वापस लगा देता था मैं। सलमान, करीना जब आपको रोमांस कर रही थी, करीना को किसकी याद आ रही थी? Now you can't insult me like this, man. Now you can't do this. हमारे गाने के फंक्शन, मेरी पार्टी, आज की पार्टी मेरी तरफ से, और आप मुझसे ऐसे सवाल पूछ रही हैं, ये क्या हुआ आपको? किसकी याद आ रही थी मतलब? चलो मेरे सामने होगी, मेरी ही याद आएगी, और किसकी याद आएगी? आपको किसकी आ रही थी? मुझे एक्चुअली सैफ की याद थी, सैफ की याद आ रही थी। हाय कबीर, सलमान, सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत मुबारकबाद हो। अभी वन वीक पहले ही मैं कश्मीर जाकर आई हूँ, और जो हमारा ड्राइवर था वो स्पेशली मुझे पालगांव जब हम गए वो हमें वहाँ ले गया कि यहाँ पर भाईजान की शूटिंग हुई है, उस दरगाह में ले गए, तो ऐसे लग रहा था जैसे वो एक टूरिस्ट पॉइंट बन चुका है। तो क्या कहेंगे आप? और वहाँ के लोग सबसे ज़्यादा सलमान के फ़ैन हैं। हाँ बिल्कुल, इनफैक्ट ये एक मेन रीज़न था कि हम चाहते थे कि एक हम लंबा 40 दिन का शेड्यूल कश्मीर में करें, क्योंकि बहुत बारी क्या होता है स्पेशली हमारी इंडस्ट्री से लोग कहते हैं नहीं कश्मीर नहीं जाएंगे, कश्मीर में बहुत प्रॉब्लम है। कुछ स्पोराटिक इंसिडेंट्स के हेडलाइंस पढ़ के समझते हैं कि कश्मीर जल रहा है अभी तक। जब तक हम वापस नहीं जाएंगे, वो नॉर्मल सी वापस नहीं आएगी, तो एक सलमान खान वहाँ जाके 40 दिन शूट कर सकते हैं, देन इट्स अ सिग्नल दैट कोई भी शूट कर सकता है वहाँ। एंड आई होप इस शूटिंग के बाद और फिल्में जाएं, फिल्म देखने के बाद और प्रोड्यूसर्स वहाँ पे जाएं, और स्टार्स वहाँ पे जाएं, क्योंकि जिस किस्म का सपोर्ट कश्मीर के लोगों ने हमें दिया वो हमें और कहीं नहीं मिला था। इट वाज अनबिलीवेबल। सलमान आप, आई थिंक गए ही हम वहाँ पे इसलिए थे ताकि वहाँ का जो एक टूरिज्म खुल जाए, एक जो एक मिथ है कश्मीर के बारे में जो एक बोला जाता है कि आप लोगों ने बहुत कोशिश की है बताने के लिए कि वहाँ पर क्या क्या हो रहा है, लेकिन वो उसने एक बहुत ही नेगेटिव इफ़ेक्ट डाला है कश्मीर के ऊपर। आपने बोला कि बाढ़ हो रही है वहाँ पर, शूट आउट्स हो रहे हैं वगैरह वगैरह, तो वो एक आध जगह पर वो पिछली बार हुआ था, लेकिन उससे टूरिज्म बहुत इफ़ेक्ट हुआ है। तो जो आप अच्छाई करने गए
वो बैकफायर हुआ है और बहुत सारे लोगों को बहुत सारी परेशानियां उठानी पड़ी। तो हम गए थे इसलिए, हमको भी ऐसा लगा था कि क्या होगा वहाँ पर, लेकिन जब वहाँ पर गए थे तो बहुत ही शांत और बहुत ही खूबसूरत जगह है, बहुत ही खूबसूरत लोग हैं। आई थिंक मरने से आई थिंक पहले एक 8-10 बार तो कश्मीर जाना चाहिए, आपको 15। सलमान ऑन योर सेंटर, सलमान सलमान ये आपके ठीक सामने, सलमान जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आपके जो करीबी दोस्त हैं संजय दत्त, वो कुछ ही महीनों के बाद अब वो जेल से बाहर आने वाले हैं, तो क्या आप एक्साइटेड हैं और क्या आपकी तरफ से पार्टी होने वाली है? यार इसका जवाब आप ही दे दो। एक ऐसा आदमी आता है पार्टी खराब करने के लिए, फिर हमारे टीम यहाँ से चलो चलो प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म, लास्ट क्वेश्चन। या कभी जी आप, वैसे मैंने सुना नहीं आपका सवाल क्या था जी। नहीं नहीं नहीं, जिनसे लेना चाहिए था उनसे नहीं लेते ये माइक, हमारे लोग माइक है ना आपके पास? हाँ बिल्कुल, मेरा सवाल था कि आपके दोस्त बहुत ही जल्द जेल से आने वाले हैं, तो क्या आप एक्साइटेड हैं और आपकी तरफ से पार्टी होने वाली है? संजू की बात कर रहे हैं आप? जी बिल्कुल, संजू बाबा अभी बाहर निकलने वाले हैं, कुछ आई थिंक दिसंबर में शायद वो आ जाएंगे फॉर गुड। क्या खबर रखते हो भाई, अभी उनमें थोड़ा सा टाइम है, इतने इंपेशेंट मत होइए आप। वो अगर आएंगे तो परोल या फरलो पे ही आ सकते हैं, उनका थोड़ा सा आई थिंक आगे तक का है, बट व्हेन ही कम्स आउट ही इज गोइंग टू बी क्लीन, ही इज गोइंग टू बी क्लियर एंड ही इज गोइंग टू बी अ फ्री मैन, दैट्स व्हाट वी वांट हिम टू बी। कबीर जी तो सलमान, एंड ऑब्वियसली वंस ही इज आउट ही इज अ फ्री मैन, ऑब्वियसली आई विल पार्टी विद हिम। कबीर जी एक सवाल आपसे, बट इफ ही कम्स बीच में ऑन परोल और एनीथिंग, नो वे। कबीर जी एक सवाल आपसे, स्क्रिप्ट आपकी फिल्मों की सबसे बड़ी खूबी होती है, लेकिन ये फिल्म क्या भारत और पाक के रिश्तों को ज़्यादा मिठास लाएगी या कड़वाहट भरेगी? नहीं, आई थिंक उतना तो ट्रेलर से समझ में आ जाता है कि हमारी क्या कोशिश है और क्या इंटेंट है फिल्म की, लेकिन एज अ सेड ये एक बहुत वार्म ह्यूमन रिलेशनशिप की स्टोरी है, इंडो पाकिस्तान जो भी एक है वो सब बैकड्रॉप है। आई थिंक अल्टीमेटली ऑडियंस को वो जो दो कैरेक्टर्स हैं, छोटी बच्ची है और बजरंगी का जो कैरेक्टर है, उनकी कहानी फॉलो करनी पड़ेगी, उनके साथ एक बारी वो अटैच हो जाएं, फिर जो सारा बैकड्रॉप है वो इल कम एज पार्ट ऑफ द स्टोरी टेलिंग। लेकिन अमूमन ऐसा हुआ है कि इस तरह की कहानियों में वहाँ पर ज़्यादा नेगेटिव थिंग जी, उसमें मैं बिलीव नहीं करता हूँ। आई थिंक अननेसेसरी यू नो स्टीरियोटाइपिंग और जो अलग मुल्कों को अननेसेसरी वल्गर तरीके से उनकी जो बैशिंग होती है उसमें मैं बिलीव नहीं करता हूँ, मेरी किसी फिल्म में कभी ऐसा हुआ नहीं है। जैसे हम कह ही रहे हैं कि अगर आपको बैशिंग देखनी है तो ये फिल्म आपके लायक है नहीं, नफरत देखनी है तो ये फिल्म आपके लायक है नहीं, और अपने दोस्तों यारों को भी बोल दो कि अगर नेगेटिविटी देखनी है तो इस फिल्म के थिएटर के इर्द गिर्द भी ना घूमना, क्योंकि मीलों तक आपको वो दिखाई नहीं देगी। ओके, वी विल जस्ट टेक वन लास्ट क्वेश्चन विद दिस लेडी हियर। सलमान, सलमान यहां, सलमान यहां, यहां जी। एक सेकंड, अच्छा पहले मैम का लेते देन वी विल जस्ट फिनिश अप। मेरा प्रश्न ये है कि मतलब ये फिल्म पूरे वर्ल्ड में एक साथ में रिलीज हो रही है या फिर धीरे धीरे हर जगहों पे होगी, और बाकी जो अफ्रीकन कंट्रीज या इन सब जगहों में भी आप इसको रिलीज? अफ्रीका, अफ्रीका से जो अगर सवाल हैं तो दादा ही देंगे जवाब। नहीं, एक्चुअल में मेरे रिलेटिव्स वहाँ रहते हैं तो दे आपके? आपके ग्रैंड चिल्ड्रन वहाँ पे रहते हैं? मेरा भाई रहता है। अच्छा, भाई रहता है आपका। अगर आपके भाई के मतलब दादा तो अफ्रीका का क्या चक्कर है, कब रिलीज कर रहे हो आप अफ्रीका के अंदर? और वो यहाँ ही बैठा हुआ है भाई के लिए, भाई जान की तरफ से फिल्म। मैं अनिरुद्ध और मैं सर एक्चुअली लेडी का क्वेश्चन पहले सेट कर दिया था। मैं उन्हीं का भाई, आपसे पीछे। हाँ, वो आखिरी सवाल ले लेते हैं प्लीज। यस सलमान, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप इंडियन आइडल पे प्रमोट करने गए थे, फिर कपिल के शो पर भी गए, लेकिन करीना नहीं दिखाई दे रही है प्रमोशंस पे, आज भी वो प्रेजेंट नहीं है, सिर्फ ट्रेलर लॉन्च पे दिखी थी, तो क्या वजह है करीना फिल्म को प्रमोट करने? आई थिंक करीना इस फिल्म से कुछ रूठी रूठी सी हैं। करीना लंदन में है
ऑलरेडी इस फिल्म की सक्सेस पार्टी को एंजॉय कर रही हैं. इस फिल्म के ये फिल्म गोल्डन जुबली हो गई है, ये करोड़ों के अंदर निकल गई हैं, 100 का ब्रैकेट तोड़ दिया है, 100 का 200 का तोड़ दिया है. तो वो लंदन में हैं अपने पति के साथ, अपने पिता के साथ एंजॉय कर रही हैं. ऑलरेडी उन्होंने एंटिसिपेट कर लिया है एंड आई एम ग्लैड शी इज डूइंग दैट. छोटी बिटिया के बारे में भी जानना चाहेंगे, हर्षाली जो है उसके बारे में ज़्यादा बातचीत नहीं हुई है, तो हर्षाली के साथ आपका कैसा? हर्षाली को तो आप एक काम करो, सिर्फ पर्दे पे ही देखो भाई, बिकॉज आई थिंक हर्षाली इज, अगर फिल्म, मैं तो उसको कंधे पे उठा के ले चल रहा हूँ थ्रू आउट द फिल्म, लेकिन एक्चुअली वो हमको उठाए ले चल रही है. सलमान, आपकी एक फिल्म, सलमान खान फिल्म्स की एक फिल्म बजरंगी भाईजान तो रिलीज़ हो रही है, आपने हाल ही में हीरो का पोस्टर भी आउट किया था, 4 सितंबर को फिल्म आ रही है, उसके साथ ही कैटरीना की फिल्म फैंटम भी आ रही है, और फिल्म के पोस्टर पे अपनी ही फिल्म है सर. मैरिज के लिए भी ओपन हो तो लड़की की कौन कौन सी क्वालिटीज आप देख रहे हो अगर अरेंज मैरिज के लिए? वो सब क्वालिटीज जो आप में हो नहीं होनी चाहिए. थैंक यू लेडीज एंड जेंटलमैन, वन लास्ट फोटो ऑप, आई थिंक लास्ट नहीं सर, क्योंकि अच्छा क्योंकि भाई कैंसिल, लव इज बैक ऑन भाई और कबीर, कबीर ने इफ यू कैन हैव ऑल द जेंटलमैन अप इन फ्रंट सो दैट वी कैन हैव अ नाइस फोटोग्राफ राइट एट द एंड. थैंक यू सो मच. अरे मिक्का भाजी कुछ कहना, अच्छा मिक्का भाजी आपको बोलना है, आप बोल लीजिए. हां मुझे याद आया, अर्पिता बहन की शादी थी तो वहां पे भाई ने प्रॉमिस किया था कि मैं आपको एक गाना गवाऊंगा, तो मैं सोचा था यार 3 गाने आ गए, 4 गाने लगता मुझे चांस है ही नहीं, और मैं इनको मैसेज करता था ये सिर्फ स्माइल भेजते थे, मैं कह यार मेरा गाना है या नहीं मुझे बता दो, सिर्फ स्माइल. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सलमान सर, थैंक यू कबीर सर, थैंक यू अमर सर, थैंक यू शबीर, थैंक यू बड़ी, थैंक यू मीका भाजी, एंड थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका यहाँ पर आने के लिए. आई जस्ट रिमूव द माइक, रियली अप्रिशिएट दैट. सर बजरंगी भाईजान में एक बार फिर से आप दिखाई देने वाले हैं, म्यूज़िक दे रहे हैं बहुत बेहतरीन म्यूज़िक, 2 गाने सिर्फ 3 गाने हैं और तीनों सुपर डुपर हिट, क्या रिस्पांस आया सर आपको? रिस्पांस तो अच्छा है और अभी अभी भी काम चल रहा है म्यूज़िक में बजरंगी भाईजान का, तो मैं इतना बिजी हूँ उसमें तो रिस्पॉन्स देखने का टाइम नहीं मिला, बट ऐसे जो फीडबैक आया स्टूडियो में बहुत अच्छा है. सो बजरंगी भाईजान में मैं आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू द मूवी अलॉट बिकॉज मेरा ये बहुत ही फेवरेट स्क्रिप्ट है. आई थिंक व्हेन आई रेड द स्क्रिप्ट एंड लाइक मुझे लगा दिस इज़ वन ऑफ द अनयूजुअल स्क्रिप्ट विच आई हैव रेड एंड ये इतना सलमान खान के साथ इतना अच्छा जाता है, इट इज़ जस्ट हिज फिल्म एंड when I see every clipping of the movie and whenever the edit में थोड़ा बहुत भी कुछ clipping देखता हूँ तो you know everybody is crying all the time. I think it's brilliant
बहुत अच्छा मूवी बनने वाला है और म्यूजिक मूवी के साथ साथ ही है तो वही बैलेंस करते करते. तो ये जो पहला सॉन्ग जब आया था सेल्फी ले रहे हैं, ये कॉम्पोजिशन किस तरह से हुआ? क्योंकि सलमान को दिखाना था एक सलमान ब्रांड है, तो ये गाने के साथ किस तरह हुआ? ये गाने का जो बेसिक ब्रीफ था बेसिकली कबीर का ब्रीफ था. जैसे आपको बताया मैं, बजरंगी भाईजान का हर गाना फिल्म के साथ है, फिल्म को आगे लेता है. और ये गाने का बेसिक ब्रीफ था कि ये गाना ख़त्म होने के बाद लोगों को लगना चाहिए कि ये जो कैरेक्टर है पवन, ये सबसे बड़ा हनुमान भक्त है. वो हनुमान के लिए, हनुमान जी के लिए सब उनका हर चीज़ हनुमान जी के लिए. सो बेसिक वन लाइन ब्रीफ की ये गाने में ये लगना चाहिए कि पवन सबसे बड़ा हनुमान भक्त है. और ये जब ऐसे हम लोग पहले जो गाना किए थे ये सिचुएशन के लिए, उस वो एक्चुअली पूरा लॉर्ड हनुमान के ऊपर, हनुमान जी के ओड टू लॉर्ड जो बोलते हैं हम लोग, कि उनके लिए गाना था पहले. बट उसके साथ साथ डिमांड ये भी था, ये सलमान खान का एंट्री गाना है तो पवन का एंट्री तो हनुमान जी का साथ जाएगा. जो पवन जो कैरेक्टर है मूवी का, वो कैरेक्टर के साथ एंट्री, बट उसके साथ तो ये भी डिमांड है कि उनका एंट्री गाना है इसमें. इसमें खाली हनुमान जी का प्रेज में चल रहे थे, वो थोड़ा सा दोनों बैलेंस रख के एक करना पड़ा गाना. सो ये गाने में जब वो सेल्फी वर्ड आया तब सब हंस रहा था, बट ऐसा लगा कि सेल्फी वर्ड ये एम्बियंस पे कि आके सब हनुमान, छोटा छोटा सा हनुमान बने हुआ है, उनके ऊपर से पिक्चर ले रहे हैं, सेल्फी ले रहे हैं, ये बहुत इंटरेस्टिंग लगता है. रादर देन कि क्लब में जाके कोई सेल्फी वर्ड यूज़ करो तो बहुत नॉर्मल लगता है. तो उसका और इसमें आई थिंक इट हैज़ बीन पिक्चराइज वेरी वेल एंड इट इज़ अ वेरी वाइब्रेंट सॉन्ग और मूवी के साथ साथ ये बहुत मज़ा आएगा. कल एक नया गाना लॉन्च हुआ घर दे झोली, अदनान सामी है उसमें. सर ये किस तरह कंपोजिशन बनाई है आपने, क्योंकि हनुमान एक ओड यू जस्ट नो. ये क्या है ना, ये दो कवाली जो यूज़ हुआ है मूवी में, दोनों ही ट्रेडिशनल कवाली है. भरदो झोली इज़ अ वेरी ओल्ड नाट विच हैज़ बीन पॉपुलराइज बाई सबरी ब्रदर्स, बहुत पॉपुलर कवाली है पाकिस्तान का. तो सलमान भाई वॉन्टेड टू यूज़ दिस कवाली इन दिस सिचुएशन, सो बिकॉज इस सिचुएशन के साथ बहुत अच्छा जाता है. तो हम उसको जस्ट थोड़ा मैं उसका एडिशनल जो कॉम्पोजिशन है बाद में दम दम अली अली फॉर और अंतराज, वो सब एडिशनल किया है. बट एक्चुअली इट्स अ ट्रेडिशनल कवाली विच इज़ अ वेरी ओल्ड कवाली, इट हैज़ बीन साबरी ब्रदर्स ने गाया है. और एक्चुअली ऑल्सो मैं जब रिकॉर्ड किया था कवाली, आई यूज इमरान अजीज मियाँ टू सिंग दिस कवाली एंड बट अदनान मेरा माइंड में नहीं आया, क्योंकि ये ऑब्वियसली कवाली के साथ अदनान नहीं जाता है. बट इट वॉज इन सलमान भाई माइंड की ये एक्चुअली क्या है ना, ये पिक्चराइजेशन उनके ऊपर हो रहा था. इट वॉज़ वेरी इंपॉर्टेंट कौन गा रहा है, वो भी एक फेस चाहिए तो कि उस पर इंटरेस्ट लेवल रहे. और पूरा दरगाह में ये गाना हो रहा है वाइल एंड आप अगर ये गाना मूवी के साथ देखो तो मैं जब मिक्सिंग कर रहा था कल के, तब आँख में आंसू आ जाता है एकदम, इतना स्ट्रॉन्ग सिचुएशन है, इतना स्ट्रॉन्ग सिचुएशन. तो जब सलमान भाई ने ये गाना सुना, ही टोल ट्रेलर लॉन्च जब हुआ था तो उन्होंने कहा था कि वो बहुत इमोशनल हो गए थे हर एक सीन के साथ, हर एक गाने के साथ. तो जब आपने उनको ये मतलब पूरी जब कंपोजिशन हुई ये पूरे गाने का, उसके बाद उनका पहला रिएक्शन क्या था, अगर कुछ आप बताना चाहेंगे? हाँ, उनका तो हर चीज़ में ही वॉज इन्वॉल्व एंड सब कुछ उन्होंने अप्रूव किया है. तब मी एंड
After making the song, I used to play Kabir, and Kabir used to get involved. We used to make some songs. Then we used to go and play it to Salman bhai. So he used to approve or disapprove a song. If he liked it, he's instant in his reaction, like extremely. He gives instant reaction. Unko achha laga ki kuch agar he's very involved. मतलब उनको अगर दो गाना इफ़ यू टेक टू हिम देन ही विल से दैट अरे ये गाना का ये पार्ट बहुत अच्छा है, ये गाना का ये पार्ट अच्छा है, एक साथ करके लेट्स सी हाउ इट वर्क्स और नॉट. एंड सो इज इन्वॉल्व इन द प्रोसेस. ही हैज ओनली एट द एंड अप्रूव्ड ऑल द सॉन्ग्स ऑन दिस. ऐसे माना जा रहा था कि बीच में आपने ब्रेक लिया था बहुत म्यूजिक. माना जा रहा था, नहीं लिया था मैंने. वही लिया था. तो सर यहाँ इसी फिल्म के लिए था कि मतलब यू जस्ट वांटेड टू टेक ब्रेक? यू नो, मैं ऐसे ही एक दिन बोला कि और मुझे ब्रेक चाहिए. सो मैं सब फिल्म को उस टाइम सब हर फिल्म को ना करना पड़ा, छोटा बड़ा को, बिग बजट लो बजट डेवलपमेंट. बिकॉज अगर कोई भी मूवी करो, एक मूवी करो दिन द अदर्स फील बैड कि अरे हमारा मूवी नहीं कर रहा है. इसलिए मैं सबको ना बोल के आई वेंट फॉर अ सबैटिकल. ऑल्सो आई डिड नॉट हैव अ डेड लाइन एज सच कि ऐसा इतना दिन काम नहीं करूँगा, ऐसा नहीं. सो आई जस्ट टुक ऑफ ऐसा. सो इधर उधर घुमा, फिर बोर हो गया और डिप्रेस्ड हो गया, फिर मैं वापस आ गया काम करने के लिए. लेकिन इसके बाद तो एक लाइन से आपके प्रोजेक्ट्स मैं चेक कर रहा था, इसके बाद लाइन से सब बहुत से प्रोजेक्ट्स पे जिस पे आप काम कर रहे हैं. हाँ, ऑलरेडी काफ़ी प्रोजेक्ट है जिसमें मैं काम कर रहा हूँ. तो नेक्स्ट ईयर तो बहुत सारे फिल्म आने वाला है. अच्छा, टॉकिंग अबाउट म्यूजिक, सलमान भाई के साथ जो आपकी जो केमिस्ट्री है, तो आप यू डिडंट आस्क अबाउट टू चाहिए आपको. अब वो गाना लॉन्च है, कुछ तीन गाने ना सर. तो वो सलमान, टॉकिंग अबाउट म्यूजिक, सलमान भाई की केमिस्ट्री म्यूजिक को लेके, आप बॉडीगार्ड में भी एक स्पेशल गाना आपने कंपोज किया था, हिमेश रेशमिया के म्यूजिक था, लेकिन आपका भी उसमें गाना था. तो केमिस्ट्री किस तरह की है सलमान भाई के साथ आपकी? He is very good in screen. He is like कोई भी obviously he is क्या बोले सलमान भाई के बारे में, पूरा इंडिया अब्रॉड सब पागल है उनके लिए. और जब वो ही लाइट्स अप द स्क्रीन, तो स्क्रीन में आते हैं, स्क्रीन ऐसा जस्ट लाइट अप हो जाता है. इसमें भी आई थिंक हिज वॉट अबाउट क्लिपिंग्स ऑफ द मूवी आई सीन, आई थिंक इज टू गुड इन दिस, टू गुड. ये मूवी देखने के बाद ना आपका वो आप जो देखो इतना दिन से उनका ऐसे आप देखो. अभी मैं कुछ बोल नहीं सकता, अजीब ही लग रहा है मुझे कि मैं बोलते बोलते पूरा स्क्रिप्ट ही बोल दूंगा. लेकिन इन आई एम जस्ट वॉच दिस फिल्म, इट्स लाइक आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट स्क्रिप्ट आई हैव हर्ड. एंड इट इज सो इमोशनल. एंड सलमान खान हैज डन अ फैबुलस जॉब इन दिस. इज जस्ट and the kid is superb. Talking about the third song, Kareena aur Salman Khan ka, ye kis tarah bani aur kis tarah se composition tha, kya kaise bana hai ye wala? Iske liye do teen option tha jo hum log workout kar rahe the. Aur fir this has been shot in Delhi, the montage was already existing. So सब ऑप्शंस में ये ऑप्शन सबसे स्ट्रांग लगा. सो और ये इंस्टेंटली गाना सुन के लगा कि आतिफ गा सकता है. तो हम आतिफ को कॉल किए और आतिफ ने ये गाना इस्लामाबाद से और दुबई से दो पार्ट में गाया, क्योंकि लिरिक्स चेंज हो गया बहुत थोड़ा. तो ये तीन गाने तो हुए, लेकिन बजरंगी भाईजान में और कौन कौन से गाने हैं कुछ अगर आप बताना? बजरंगी भाईजान में टोटल 7 गाने हैं. उसमें मेरा फेवरेट गाना है तू जो मिला और जिंदगी. जो दो गाना शायद प्रमोशन में नहीं आएगा, लेकिन फिल्म में ज़रूर लुक आउट फॉर दोज टू सॉन्ग्स, बिकॉज आई थिंक आई रियली लाइक दोज सॉन्ग्स. द डायरेक्टर ऑफ द फिल्म कबीर खान, ये गाने से जो आपने म्यूजिक बनाया है वो इससे कितने खुश थे? कबीर इज अ वेरी नाइस पर्सन टू वर्क विथ, जेम ऑफ अ पर्सन टू वर्क विथ. मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर
कूल इन टर्म्स बोलते ना, एकदम कूल आदमी तो कभी नहीं, एकदम कोई भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में भी उतना हाइपर नहीं होता है, बहुत कूलली चीज़ हैंडल करते हैं और बहुत ही अच्छा आदमी जो बोलते हैं, ही इज़ अ वेरी वेरी नाइस पर्सन एंड आई एम ग्लैड आई हैव बीन able to work with Kabir because I think he's a gem of a guy to work with and a very good director, has a very big heart and you know I get along with him very very well and I'm working do film ek ke baad ek mein kaam kar raha hu, बजरंगी और फैंटम दोनों में एक के बारे में, और आई हैव डन न्यूयॉर्क ऑल्सो विद कबीर आलिया एंड द एक्सपीरियंस हैज बीन फैंटास्टिक एंड एक्सपीरियंस हैज बीन रियली रियली गुड. आई थिंक द प्रोसेस ऑफ बजरंगी एंड प्रोसेस ऑफ फैंटम, यू नो एट द एंड ऑफ द डे वी ऑल्सो लुक फॉरवर्ड टू द प्रोसेस ऑफ वर्किंग, इट हैज़ टू बी एंजॉयबल कि जो भी हो म्यूज़िक चले ना चले, अच्छा हो बुरा हो वो तो हमारे हाथ में नहीं है ना, बहुत कुछ अच्छा हो जाता है बट प्रोसेस एंजॉय करना बहुत इंपॉर्टेंट है. ये हम फिल्म इंडस्ट्री में बोलते रहते हैं कि फिल्म अच्छा हो बुरा हो हमको मालूम नहीं, लेकिन एज लॉन्ग एज वी एंजॉय द फिल्म, एज लॉन्ग एज वी लिव थ्रू इट, एज लॉन्ग एज द प्रोसेस इज़ वेरी एंजॉयबल, देन इट्स फाइन. कबीर के साथ वो है कि द प्रोसेस बिकम्स वेरी एंजॉयबल बिकॉज ही इज़ अ वेरी नाइस पर्सन. ऐसा होता ही है. प्रीतम के जो गाने होते हैं वो सुपर डुपर हिट ही होंगे, ऐसे लोगों का एक होता है कि प्रीतम है म्यूजिक डायरेक्टर तो द फिल्म हैज़ टू बी गुड, द म्यूजिक हैज़ टू बी गुड. तो कितना डिफिकल्ट या कितना चैलेंजिंग होता है ये प्रोसेस आपके लिए फॉर कंपोजिंग एनी म्यूजिक फॉर एनी फिल्म? थोड़ा तो चैलेंजिंग होता ही हमेशा कि हिट टैग में हमेशा काफ़ी टाइम गुड थिंग्स टेक बैक सीट कि गाना हिट करना पड़ेगा, उस चक्कर पे काफ़ी टाइम व्हाट इज़ गुड इट्स नॉट नेसेसरी व्हाट इज़ गुड इज़ इंस्टेंटली हिट, सो लॉट ऑफ टाइम गुड थिंग्स टेक बैक सीट. आई एम हैप्पी दैट दिस टैग हैज़ बीन एसोसिएटेड विथ मी ऑल द टाइम. सबसे डिफिकल्ट होता है फिल्म्स वेयर इट्स नॉट लीनियर म्यूजिक स्कोप है, जैसे फॉर एग्जाम्पल बजरंगी भाईजान में लीनियर म्यूजिकल स्कोप नहीं है. हर गाना एक कहानी बताता है, सो वो स्क्रिप्ट के साथ बहुत इंटरनलाइज है. जैसे इसमें उतना रोमांस नहीं है, इसमें एक जो कैरेक्टर है उतना फ्लैम्बॉयंट कैरेक्टर नहीं है. तो आपका जो पहला गाना है वो हनुमान के इसमें है, यू हैव टू प्रूव हर गाने का बिगिनिंग और एंड में एक कहानी ख़त्म हो जाता है. जैसे सेल्फी गाने का बिगिनिंग में आप एंट्री होता है पवन का और एंड तक आपको पता चलता है कि पवन जो है वो बहुत बड़ा हनुमान भक्त है. लव सॉन्ग का बिगिनिंग में वो लोग मिलता है, लव सॉन्ग का एंड में उन लोगों का प्यार ख़त्म हो जाता है. सो एक गाने में थ्रू पूरा एक कहानी हो गया. फिर अगर आप चिकन सॉन्ग लोग एक बहुत मज़ेदार गाना है, उसमें भी एक बच्चा जो सैड है वो पूरा गाने का थ्रू में हैप्पी हो जाता है. तो एक फुल कहानी के साथ साथ इंटीग्रल पार्ट है गाना. ये सब फिल्म क्रैक करने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि उसमें बैलेंस करना पड़ता है आपको कि कहानी में भी रहे और गाना इंडिपेंडेंटली ऑल्सो स्ट्रांग हो कि ऑडियो में सुन के कहानी का ध्यान नहीं आए आपको. सर फाइनली क्या कहना चाहेंगे बजरंगी भाईजान के बारे में, क्या नया लोगों को सुनने मिलेगा और इस फिल्म को क्या है? मैं तो देखिए आई डोंट हैव टू हैव डन सो मेनी फिल्म्स ऑल्सो अर्लियर, तो आई डोंट हैव टू पुट अस, आई कैन गारंटी कि आप बजरंगी भाईजान को मिस नहीं कर सकते हो. एक बार आप जब देखने जाओगे बजरंगी भाईजान, आई थिंक इट इज वन ऑफ द बेस्ट स्क्रिप्ट आई हैव रेड एंड सलमान खान, वट एवर आई हैव सीन सलमान खान कम्स अक्रॉस एज अ डिफरेंट पर्सन ऑल टुगेदर. देन आप ये मूवी में हर चीज़ नए देखोगे जो आप सलमान खान के साथ नहीं देखोगे.
And I think it's an amazing movie, and I completely vote for it. I completely vouch for it. And I think you guys will also love this movie. Perfect. Thank you. I'm very happy. I think it's a Salman Khan film. I'm really happy coming back with him after Ek Tha Tiger. So hopefully Tiger se bhi zyada buzz hona chahiye. Aur jo abhi reaction abhi mila fans se, I think usse zyada hi buzz hoga. Electric inside. I think they love the promo. Aur unke liye ek din advance mein unhone dekha tha, I think woh bahut excited hai. Was it Salman to be there? I think he could. No, Salman was never meant to be here. This is basically what happened to that ever since he came back from Kashmir. I was actually literally getting trolled and abused by the fans ki kyun nahi dikha rahe aap, kyun nahi dikha rahe. So I was constantly in touch with them, and we've decided to adopt like a fan first strategy for this film. So that's why I decided, let's do a contest, let's select 50 fans and give them the privilege of seeing the trailer 24 hours before anybody else sees it. So I think it's been worth it. I think they'll go and they'll create the buzz outside now. Obviously, are really excited and they want to see so much more of it, and are looking forward to the promotions as well. Everybody of Bajrangi. Does the ongoing case kind of make you worry about how the promotions are going to work out? And, you know, how the schedules are going to be accordingly done. Not really. I think that's something we have to take in our stride. I think we're just going ahead and planning the way we would normally plan a campaign for a film. So I don't think any other extraneous factor is playing on our mind. We're just sort of happy with the film we've made. Both Salman and I are really happy and excited about the film that we've made. And once people see the teaser promo, they'll realize the context of what we're talking about. And we're just going about and just putting it out there. Also, I think Salman has tweeted about it also that you guys have supported him and his fans for the case that happened, and you obviously were with him. Now that he went back to shooting out there as well, how did you think, and how do you think the entire thing is going to come up when the date comes frequently and you keep going to the court? How do you plan to be there and how supportive? We sort of, without going into too many details, sure. The thing is that these dates don't come up as a surprise. These are dates that are announced way in advance, and we take it into our schedule. We plan around them and continue our work. So nothing really sort of stopped our work. We continued and finished the schedule, in fact, before time. When do the final Very soon. So the teaser promos are going to come out, and then we'll start rolling out everything. Then the final trailer will also be coming out very soon. We'll keep announcing the dates as and when they're ready. Promotion अलग अलग जरिए होंगे, लेकिन क्योंकि हमने एक फैंस को दिमाग में रख के पूरा प्लान किया है, तो काफ़ी सोशल नेटवर्किंग का इस्तेमाल होगा इस कैंपेन में, एंड जितना हो सकता है फैंस को इन्वॉल्व करने की कोशिश होगी. You obviously tried promoting Kashmir also, both of you were there and you all did this whole campaign, people appreciated that. You also tweeted saying that it was not for Bajrangi, so there was a confusion whether it's a promotion for Kashmir or for Bajrangi. How did that go by? Nahin, ek wo jo press conference hua tha, honestly that press conference was not to really promote the film. It was to just say thank you to the people and the administration of Kashmir, kyunki Kashmir ka jo hamara schedule hai, jo sabse lamba schedule tha is film ka, 40 din ka schedule tha. Sure. It went off beautifully, everybody enjoyed themselves, Salman had a blast meeting the people. I think the support that we got from the people and the administration was outstanding, and that's why we finished in advance. We finished actually 5 days before schedule. Sure. Well, thank you so much. Do we get to see the teaser? No. I don't because we'd love to see it. Yeah. Maybe probably tomorrow. Tomorrow. Yeah. Okay. Unfortunately, that's for the media. That's fine. Thank you. Everyone's
Sir, I have an ambition to do a lot of good, sir. That is what I believe. If I can make somebody's life better, then whatever it takes me to do for that, I will do, sir. Politics is not a place to do good for sir, people. Social work is superb, sir, and politics in my thing is social work only, sir. I think there is no better man than a good politician and no worse man than a bad politician. So we were anticipating that aap aayenge aur hum bhi aapko dekhenge, right? We have been diehard fans. Ji. Kashmir aap aaye, you know, log aa rahe hain aapse mil rahe hain, so bahut acha lagta na. Ek cheez main aapse puchna chahta hu, har koi jab yahan se jata hai to Kashmir ke bare mein achhi cheezein bolta hai. To aap kya yahan se leke ja rahe hain? One message. Ek aisi cheez jo aap पहुंचाना चाहते हैं सर, यहाँ से मैं रिटर्न टिकट लेके जा रहा हूँ सर. रिटर्न टिकट ना, लेकिन रिटर्न टिकट क्या लेके जाएंगे? विशेष इतनी सारी हैं सर. जैसे मैंने पहले कहा कि मुझे ये जगह बहुत ही पसंद आई है, एंड हम लोग बेवकूफ हैं कि जो हम लोग जाते थे स्विट्जरलैंड वगैरह शूटिंग करने के लिए, जबकि यहाँ पर सब कुछ है. एंड बस यही है कि इतनी सारी जगहें यहाँ पर एक्सप्लोर करने के लिए ऑन फिल्म. अब आप शायद हनीमून के लिए आए या छुट्टी के लिए आए, यू नो फैमिली के साथ या शूटिंग के लिए आए, यू नो यू शुड कम एंड विजिट दिस प्लेस, यू शुड कम एंड सी दिस प्लेस. आई थिंक दिस इज लाइक द मोस्ट ब्यूटिफुल प्लेस दैट इज ऑन प्लैनेट अर्थ. और जहां जहां हमारी फिल्मों के अंदर अगर ग्रीनरी का कुछ हो, पहाड़ों का कुछ हो, नदियों का कुछ हो, खूबसूरती से कुछ भी रिलेट हो, वी विल डेफिनेटली ट्राई एंड कम हियर. मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज एक तो लोग बहुत अच्छे मिले हमको यहां पर, एंड होल सिक्योरिटी टीम, देव बिन वेरी एफिशिएंट एंड देव बिन सुपर, देव बिन जस्ट अमेजिंग, रियली गुड. ऑल डिपार्टमेंट्स लोग बहुत खूबसूरत हैं, सो वुड यू लाइक टू गिव देम अ चांस टू फॉर योर एंट्री, पेविंग देयर एंट्री इन बॉलीवुड? सो है ना सर, अनुपम खेर. Salman, we have seen your many films, from your first film till and your recent films. Same लगे आपको सर? You are one of films. हम आपके हैं कौन? You are a jolly fellow and very naughty fellow. And in other film like Dabang or Jai Ho Ya or Kick, you are an angry sir. I grew up. Man. I grew up, sir. Basically, my question is, reality mein kya hua? Sir, I am right now trying to do films which are larger than life, which I can learn from, and in my own personal life, I can use those qualities of the person that I play on screen. So every film that I'm doing, I am only finding scripts which are of amazing characters, and I try and follow those characters in my personal life as much as possible. So those characters are your background. Yeah. So I've always been a fan of larger than life, you know, the things. I mean, success stories and, you know, bravery and, you know, doing something for somebody, you know, for a goal, you know, for your country. I've always been a big fan of that. So that's the kind of films that I'm doing on heroism, and that is what I'm trying to implement in my life. How the recent events have impacted you as a person? Recent events? So my problems are too small, sir. Too small to talk about right now. We're here on tourism. We are here to invite the whole country, our country or foreign countries, into Kashmir to come and see this beautiful Kashmir before they die. Sir, industry mein jitne bhi actors hain, mostly kisi ko follow kiya hai. To main jana chahta hu sir, jab aap aaye to aapne kisko follow kiya? Who was your ideal? सर कोई नहीं सर, दिलीप कुमार नहीं सर, कोई नहीं. आई हैव बीन लकी विद दैट, आई हैव बीन फॉर्चुनेट. मैंने सुना योर डैड वाज अ प्रोड्यूसर,
स्क्रिप्ट है। अभी अभी आए हो सर आप? हाँ अभी अभी कार्ड मिला है ना? He was a writer. Screenwriter. Yeah, screen. And also you write. He also co-produced Dawn, I think. He's a partner in Dawn. So. God, <yeah. laughs> Someone, have you tried your hand on writing? Yes, sir. I've tried my hand on writing, sir. Up. You into like a lot of writing also? A little bit. आपकी पिछले जो मूवी आई थी उसमें आपने दो तीन गाने भी गाए हुए हैं। हाँ सर। Trying your I'm trying everything sir right now. I'm trying. In fact, I was telling some friends of mine के वो जो popcorn में जो corn होता है ना उसकी खेती बाड़ी मैं करूँगा और जो समोसे में जो आलू होता है आलू की खेत आलू के खेत भी सुना यहाँ पे सोनामर्ग में बहुत अच्छा आलू उगता है सर वो मेरे खेत का ही होगा सर समझे प्रोड्यूस भी कर लिया अब एक दिन डायरेक्ट भी कर लेंगे आलू भी अपना ही होगा समोसे का कॉर्न भी अपना ही होगा सर अच्छी अच्छी फिल्में करते हैं बस वो फिल्में करते हैं जो कि हम खुद यू नो वुड वांट टू गो एंड सी द मूवी इन थिएटर्स सर कैमरा के पीछे से जी जितने भी 90 के बाद जितने भी पिक्चर यहाँ बने हैं हर चीज में गन चलता है और गन के बगैर भी कश्मीर का वो कुछ हुस्न है तो वो कुछ कोई दिखा तभी कोई सर वही दिखा रहे हैं सर आप पिक्चर देखिए फिर उसके बाद वही दिखा रहे सर विल इट बी सॉर्ट ऑफ ए मेन स्ट्रीम नैरेटिव द पिक्चर विच वी हैव सीन ओवर द इयर्स मेन स्ट्रीम नैरेटिव आई मीन विद सलमान खान यू वुड डू अ मेन स्ट्रीम नैरेटिव सर इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल एक बहुत ही पीसफुल फिल्म है जो कि बहुत ही अच्छा एक यू नो ह्यूमरस और एक कॉमेडी के लाइट हार्टेडनेस के अंदर एक बहुत ही सुलझावा मैसेज दे जाता है What happened? You shot yesterday, na? So that happened. So today he was shooting. That was the best. Uh-huh. About the people who stood by with you. What is your feeling towards them? You don't want to know about the case or anything. Yeah, yeah. You just want your message to those people who stood by. The message to all those people who stood by me is that I owe you guys, man, and I really respect that and appreciate what you've done. All the prayers. And जितनी दुआएं मांगी हैं जितने प्रार्थना की हैं यू नो काफी लोगों ने रोजे वगैरह भी रखे हैं फास्ट भी किया है सो इट जस्ट शोज अ लॉट ऑफ आई डोंट नो इफ आई डिड यू नो डिजर्व इट बट मिल रहा है तो स्वीकार कर रहा हूँ एंड विल मेक श्योर के हम हमारा लेवल सिर्फ ऊपर ही लेते जाएंगे अब जिसको जितना रोकना है रोक के दिखा दें बट हमारा ये है कि हम हमारा लेवल सिर्फ बढ़ाते ही जाएंगे नो आई केम डायरेक्टली हियर ना सो आई कैन बट आई थिंक उनका घर वर का कुछ प्रॉब्लम था तो घर वर बन रहा उनका सर वो मुझे तो सर मुझे हर जगह ही सर मुझे एक एक इबादत एक वर्शिप की जगह लगती है मैं अगर यहाँ पे खड़ा हूँ यहीं पे भी मैं दुआ मांगता प्रार्थना कर लेता हूँ So I don't have to, you know, basically be present at some place. You know, agar, you know, sachche dil se hai, you know, if you really want something good for yourself or for somebody else, no matter where you are, you just have to ask and most of the time you don't even have to ask, you know, he himself knows what is good for you and gives it to you.
क्या रिस्पॉन्स देते हैं? सब घर वाले थे, माइक चल लेगा, राइट पता चले क्या रिस्पॉन्स मिल रहा है। सलमान आपकी फिल्म जब फर्स्ट देखा तो ऐसा नहीं मिला किसी युवा टीयर से नहीं आए, ऐसा कुछ आज देखने मिला बड़े देव हैं टीयर मतलब क्या खुशी के आंसू होते हैं और इनके भी आंखों में आंसू आ रहे हैं पसीने के। सर आप एक हफ्ते पहले मंदिर एक मंदिर जरूर जाते हैं दर्शन करने? मैं ना माइक चालू नहीं है मेरी फैमिली ना माइक चालू नहीं जाते, मैं घर पर ही बैठ के मैं मेरा काम करता हूँ मेरे लिए ज़्यादा। बट अर्पिता काफ़ी सुबह में जा रही है, सब लोग कहीं ना कहीं हर जगह जाते हैं, ऐसे भी जाके भी आए इनकी मिसेज और बिलीव होता है, रिस्पेक्ट होता है। अभी अभी दिखाएंगे उनको, आई डोंट थिंक शाहरुख के शेयर आमे पे तो सिर्फ फर्स्ट कॉपी थी, आज ही गर्मा गर्म फिल्म निकला है तो चेक करने के लिए आए थे हम लोग। बहुत अच्छा है, मैंने अभी तक देखा नहीं, देखने के बाद भी बहुत अच्छा ही होगा। और बात करें ईडी की, टाइम आपने ईडी बहुत अच्छे से रिसीव किया, पता चलेगा आगे की बातें कौन जाए। आज क्या दिन कौन सा है? मंडे है, फ्राइडे थर्सडे को दुबई में पता चलेगा, फ्राइडे को यहाँ पर पता चलेगा। और हीरो के लिए कितना परसों उसका ट्रेलर लॉन्च? पहले इसका इसकी खुशी है, इसका डिप्रेशन से निकल रहा है, तो उसके बाद हीरो की बात करेंगे।
everyone is too good. Everything is too good. Kevin Kline has done a fabulous job. Very nice, very beautiful, and so emotional, so true. Only thing we have to see is love. There is no, should not be any borders or demarcations in this world, only love. Thank you. It's a wonderful film, beautiful film. It's so different. Salman, Mera Beta, and the little girl, and Nawazuddin. Everyone is so good. Praise God. Thank you so much.